सेकेंड सेक ब्लॉक टू है MSW 32, ब्लॉक टू सोशल वर्क एंड क्रिमिनल जस्टिस. सो वी आर गोइंग टू बी डिस्कसिंग ब्लॉक टू, ब्लॉक थ्री एंड ब्लॉक फोर टुडे एंड टुमारो. ब्लॉक टू कंसिस्ट्स ऑफ फोर यूनिट्स. आई होप माई स्क्रीन इज विजिबल. आई हैव मेड प्रेजेंटेशंस फॉर टुडे एंड टुमारो. Block 2 consists of four units, as I just mentioned. Unit 1 is Concept of Criminal Justice Administration. Unit 2 consists of the police system. Unit 3 constitutes prosecution and defense process. Or Unit 4 jo hai, that encompasses what is known as judicial process. So there are four units in Block 2. Which we are going to cover just now. The objectives with which Block 2 has been designed and the four units have been constituted are as follows. The three objectives with which this is being undertaken is, firstly, to delineate the purpose of criminal justice system. Second, to understand the evolution of the criminal justice system. And third, to recognize the components of the criminal justice system. These are the three objectives with which Block 2 is being discussed, within which there are four units as just mentioned. Now, what is the purpose of criminal justice system? We have been discussing yesterday and day before the background, the concept of crime and deviance. We have introduced justice, judiciary, and we are trying to now understand the purpose of the criminal justice system. Now, the first purpose, as indicated in this slide, is to deliver justice for all by protecting the innocent, convicting and punishing the guilty, and rehabilitating the offenders. Iska matlab isme teen aspects hain. Ek step one ko dhyan se agar padha jaye. To deliver justice for all. Kaise justice deliver hogi? One, by protecting the innocent. Dusra kis tarah se deliver hogi justice? Ki jo convict hai, usko punishment mile. Punishing the guilty. Ye dusra aspect hai, justice deliver karne ki prakriya mein. Aur teesra aspect kya hai? Rehabilitating the offenders. Unko majdhar mein nahi chhodna hai. Unko mainstream mein wapas lana hai. So, rehabilitation ka bhi prakriya shamil hai justice delivery. This is an extremely important aspect of the criminal justice system. What are the three components then of the criminal justice system jisse hum ye purpose achieve karenge? So, ye bataya ja raha hai that the three components of the criminal justice system are, one, law enforcement, two, courts. कोर्ट्स में क्या क्या शामिल होता है? प्रोसिक्यूटर, डिफेंस अटॉर्नी, जज और जूरी. और तीसरा क्या मुख्य कंपोनेंट है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का? दैट इज करेक्शन. करेक्शन में क्या होता है? मेंटेनिंग लॉ एंड ऑर्डर विद इन अ सोसाइटी. जो कल आप में से एक दो जन पूछ रहे थे कि कोविड के समय में हम उधर जा रहे थे, इधर जा रहे थे, नहीं जा रहे थे, जाने का प्रयास कर रहे थे, हमें धर दिया गया, हमें पकड़ लिया गया. And we were discussing that that is part of maintaining law and order within a society. You were not being treated like a criminal or a deviant, or you have done some crime or undertaken some deviant activity. You were being correct. It was a correctional measure. Aap rukiye, aap bataiye, aap kahan ja rahe hain, kyun ja rahe hain, in an effort to maintain law and order at a time when the pandemic is on and law and order needs to be maintained within a society. Correct? So this is the purpose of the criminal justice system, and it is very important for us to understand that unit 1 jo abhi humne bataya, and usme ye sari cheeze concept of criminal justice administration ke antargat objectives aur purpose of criminal justice system samajhna bahut hi aavashyak hai. Ab hum aate hain unit 2 pe, block 2 ke unit 2 ka, the police system. A police system को समझने के लिए हमारी, आपकी, आम आदमी की और प्रोफेशनल सोशल वर्कर की समझ
अबाउट द रोल ऑफ पुलिस इन एनी सिविलाइज सोसाइटी, ये जानना आवश्यक है, ये समझना आवश्यक है, इस पे गौर करना आवश्यक है, इसको एनालाइज करना आवश्यक है, क्योंकि कई बार हमारे अपने बायसेस भी होते हैं विच हिंडर अस फ्रॉम एनेबलिंग अदर्स टू गेट जस्टिस, विच हिंडर अस फ्रॉम एनेबलिंग अ क्लाइंट्स टू गेट जस्टिस, विच हिंडर अस फ्रॉम बिकॉज आर ओन बायसेस एंड प्रेजुडिसेस कम इन द वे ऑफ हेल्पिंग पीपल टू गेट जस्टिस. सो इट इज इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड द थ्री ऑब्जेक्टिव्स ऑफ दिस यूनिट द पुलिस सिस्टम. So what are the three objectives? You can see my slide, I hope. The first objective is to understand the role of police as an agency of criminal justice. Police force ka role kya hai? It is an agency. Wo deliver karti hai criminal justice system mein. Justice deliver karne ka prayas karti hai. Dusra objective kya hai? Articulate the organizational structure of the police. थर्ड क्या है? एनलिस्ट द पावर्स एंड फंक्शंस ऑफ द पुलिस. सो हमें ये जानना समझना आवश्यक है कि पुलिस का रोल क्या है, वो किस तरह से जस्टिस डिलीवरी में अपना रोल निभाती है, उसका ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर क्या है, सीनियर मोन कौन है, हायरार्की क्या है, ब्यूरोक्रेसी अगर है तो कहाँ क्रीप इन करती है, आपकी और हमारी समझ क्या है, आपकी और हमारी समझ इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द पुलिस एज अ प्रोफेशनल वर्किंग फॉर जस्टिस डिलीवरी क्या है, ये सभी चीजों को समझने के लिए ये यूनिट में डिटेलिंग की गई है कि द पावर्स एंड फंक्शंस क्या है, उनकी पावर क्या है, उसकी फंक्शनिंग क्या है, वो अपने पावर को यूज कर पा रही है कि नहीं, वो अपने फंक्शंस को सही तरीके से निभा पा रही है कि नहीं, ये सारी चीजों को समझना आवश्यक है. सो रोल ऑफ द पुलिस में बताया जा रहा है कि उस पुलिस हैज थ्री बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स. क्या बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं? पुलिस फोर्स इज ऑर्गेनाइज्ड, इट इज ऑर्गेनाइज्ड, इट इज मेंटेन्ड एंड डायरेक्टेड बाय द स्टेट ऑफ द इंडियन यूनियन. द सेकेंड मेजर कैरेक्टरिस्टिक इज दैट The Indian police system is horizontally stratified like military forces organized into different cadres. Police in each state are divided vertically into armed and unarmed branches. अब यहां मेरे को मुझे मैं चाह रही हूं आप अपनी समझ बताइए कि अगर हम कह रहे हैं पुलिस फोर्स तो आपकी और हमारी समझ क्या है पुलिस फोर्स के बारे में? किसी का पाला पड़ा कभी पुलिस से, किसी भी विषय में, मदद लेने में, मदद देने में? कहीं आपने देखा कि आपके इलाके में या कहीं आप फील्ड वर्क कर रहे हैं या आपके घर परिवार में पड़ोस में कहीं पुलिस फोर्स से कभी कोई वजह हुई वार्तालाप करने की, एंगेज करने की? आर यू देयर पीपल स्टूडेंट्स? यस मैम. हाँ, तो ये सवाल का जवाब आपसे आना चाहिए तभी हम आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि एक माहौल मैंने बनाया है चर्चा का कल परसों, अब मैं आगे बढ़ रही हूँ. टुडे एंड टुमारो आर द लास्ट टू डेज एंड वी आर ट्राइंग टू कवर व्हाट इज एंटेल्ड इन दैट सिलेबस. उस विषय में आई वॉन्ट टू अंडरस्टैंड फ्रॉम यू कि किसी भी विषय, किसी भी वक्त अभी तक जो हमारी जिंदगी चली उसमें पुलिस फोर्स, पुलिस के किसी पर्सनल से आपका कहीं पाला पड़ा, आपको कोई वार्तालाप हुई, किसी वजह से आमना सामना हुआ, किसी वजह से पड़ोस, नेबरहुड, कम्युनिटी, पर्सनली, प्रोफेशनली कुछ चर्चा? यस मैम, कुछ फ्रेंड्स है मेरे पुलिस में. क्या करने की आवश्यकता पड़ी? क्या दैट इज हाँ
बताइए, आपकी समझ बताइए, उन फ्रेंड्स के थ्रू आपकी समझ क्या है? मैम जो मेरे समझ में है मैम तो जो फ्रेंड्स एज एन मेरे कुछ पुलिस ऑर्गेनाइज्ड, फ्रेंड्स है, एसआईज है या इंस्पेक्टर से, उनसे जो मैंने बात किया हूँ, जो मुझे पुलिस के बारे में इतना एक आइडिया आया है कि ये एक ऑर्गेनाइज्ड फोर्सेस है जो इंटरनली हमारा देश के अंदर और स्पेशली जो प्रोविंशियल पुलिसेस है, जैसे हमारा उड़ीसा में उड़ीसा पुलिस है, दिल्ली में दिल्ली पुलिस है, ये सारे पुलिस उस पर्टिकुलर एरिया का लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन मेंटेन करने के लिए उनको बेसिकली यूटिलाइज किया जाता है मैम। ठीक है, उसके बाद उनका जो फोर्सेस है वो किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, डिपेंडेंट और नहीं है उन मतलब डिपेंडेंट नहीं मतलब जैसे आर्मी के बारे में, आर्मी एक सेल्फ सफिशिएंट डिपार्टमेंट है कि हम दूसरे के करेक्ट। ऊपर डिपेंडेंट नहीं है किसी भी डिसीजन ले, डिसीजन मेकिंग में हो या तो मैम कुछ हमारा कुछ एक्शंस है ऐसे। तो ये जो पुलिस है उनके पास जैसे एक फैमिली होता है ऐसे है। उसके ओके, बाद मैम इनको और कुछ जैसे है डिग्निटरीज है, उनके जो सिक्योरिटी हाई प्रोफाइल के जो डिग्निटरीज है उनके सिक्योरिटी के लिए इनको मेंटेन किया जाता है, और देश के कुछ जो जगह है और वो जो यूनेस्को द्वारा जो सब जगह को हमारा इंडिया में जिनको बनाया गया है कि ये यूनेस्को रिकॉग्नाइज्ड है, उनके भी इसका रेस्पॉन्सिबिलिटी है सब उनको देखभाल करने का। अच्छा, आपको लगता है वो पुलिस देखभाल कर पा रही है आम जनता की? आपके जो भी मैम एक्सपीरियंस रहा है, अगर उससे चर्चा कर रहे हैं आप सबसे। मैम अगर हम ऐसे देखेंगे कि सारे देखभाल करने की बात हो, तो फिर मैम हमें पहले लेना पड़ेगा कि हमारा रेशियो कितने हैं एज पर आवर पॉपुलेशन। अगर मैं अपने स्टेट की ले रहा हूँ, अगर मेरे स्टेट के पॉपुलेशन के हिसाब से कितने पुलिस है मैम, ये मायने रखता है। सिर्फ स्टैटिस्टिक्स से मायने रखता है मतलब ऐसा? अगर अगर स्टैटिस्टिक्स नहीं होगा मैम, तो हम एक अगर स्टैटिस्टिक्स एक पुलिस को बोल देंगे कि बहुत सारे लोगों के केयर करो मैम, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। ठीक है, कुछ अच्छे एक्सपीरियंसेस किसी के हुए हैं आपके या किसी के, जहां आपने देखा है कि पुलिस की हाजिरी से, पुलिस के होने से, पुलिस को अप्रोच करने से, आपके इलाके में, आपके एक्सपीरियंस में, आपके पड़ोस में, किसी घर परिवार में, किसी दोस्त में, किसी की मदद हुई हो, ऐसा कहीं देखने को मिला है? जस्टिस मिली है उनके? यस मैम, मुझे मिला है मैम। हाँ बताओ जैस्मिन, वेरी गुड। समवन हैज स्टोलन माय पर्स एट वर्स। और ओके, उस दिन मैंने पुलिस से मदद मांगी थी। मतलब मेरा पर्स में सब कुछ था, मोबाइल वगैरह, आधार कार्ड और एटीएम वगैरह सब कुछ था। तो खो गया तो मैं बहुत चिंतित हो गई थी, और पुलिस के सामने जाके बोला कि ऐसे ऐसे हुआ है। और पुलिस ने बोला कि मैम हम देखते हैं क्या हो सकता है। और मैंने बोला कि ये रात हो चुकी है, मुझे FIR वगैरह लिखाना पड़ेगा, तो बहुत रात हो गई है, मैं अकेली लड़की घर कैसे जाऊं। तो उन्होंने बोला, मतलब बहुत कोऑपरेटिव थे, उन्होंने बोला कोई FIR देने की जरूरत नहीं है मैम, हमको बस लोकेशन बता दीजिए, हम देखते हैं क्या हो सकता है। और हम, और मेरे पास 1 रुपया भी नहीं था, उन लोगों ने मुझे बस में बिठा दिया, मेरे घर का एड्रेस दे दिया बस को कि ये मैम को छोड़ के आना है, किसी भी तरह का 1 रुपया भी नहीं लेना है। और मैम हम आप, मेरे पापा का नंबर लिए, मेरे पापा को, आप आपके पापा को कांटेक्ट करेंगे, अगर पर्स मिल जाता है तो कोई बात नहीं, आप आराम से रहिए। और उसी रात 12 बजे मेरे पापा को कॉल आया कि आपकी लड़की का पर्स मिल गया है, और कुछ कुछ चीजें, पैसे वगैरह नहीं मिला है पर पर्स मिल गया और मोबाइल वगैरह सब मिल गया, तो सुबह आकर आप ले जाइए। तो मैं सुबह जाकर पुलिस स्टेशन में सब लेके आई, और उन लोगों को मतलब 100 बार थैंक्स बोल के आई। तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस था। वेरी गुड। तो आपको लगता है कि एक इस तरह के एक्सपीरियंस से आपका विश्वास पुलिस फोर्स में बढ़ गया, या आपको पहले जो कभी जरूरत ही नहीं पड़ी पुलिस किस मतलब टू एंगेज विद द पुलिस, उस वो आप ये एक्सपीरियंस से आपका फेथ बढ़ गया, खुदा ना खास्ता कभी किसी और को मदद की आवश्यकता पड़ेगी तो आप बेहिचक पुलिस को अप्रोच करोगे, ऐसा होता है क्या?
यस मैम, मैं मतलब मुझे भी पहले विश्वास नहीं था, क्योंकि हम सीरियल में टीवी में वही देखते हैं कि पुलिस फोर्स कुछ नहीं करती, पुलिस के पास जाना बेफिजूल है। क्योंकि मैंने खुद ही एक्सपीरियंस किया है कि मैं नहीं जाना चाहती थी, मेरे फ्रेंड ने बोला कि हाँ तू जा, कोई कुछ हो सकता है। मेरे पास कुछ मतलब मैं लाचार थी, मेरे पास कुछ करने को नहीं था, इसीलिए मैं पुलिस के पास गई, देखते हैं क्या हो सकता है। पर मैं जाना नहीं चाहती थी, मुझे पता है कि पुलिस कुछ नहीं करेगी और मतलब बेफिजूल की बात करके मुझे भगा देगी, तो मुझे पूरा विश्वास था। लेकिन मेरे साथ ये घटना हुई जो मतलब उसी रात 12 बजे मुझे मिल गया सब कुछ, और मुझे भी बोला कि आप मतलब जो है कि मतलब जिसने आपका पर्स लिया था आप उसको पनिशमेंट करना चाहते हैं, क्योंकि मैंने एफआईआर नहीं लिखाया था। तो मैंने करेक्ट बोला, मैंने देखा एक लेडीज था, एक लेडीज थी, तो मुझे लगा वो बस की मतलब बस जो है कंडक्टर वही कंडक्टर के साथ मिली हुई थी, पर उसकी बहुत मजबूरी थी, मुझे लगा ऐसा, इसलिए मैंने एक्शन नहीं लिया। लेकिन मैं मतलब मैं एफआईआर नहीं लिखी थी तो मैंने एक्शन नहीं लिया, पर पुलिस के ऊपर मुझे बहुत विश्वास आ गया वेरी क्योंकि नाइस, उन लोगों ने काम किया मेरे से। और मैं सबको भी ये सलाह दूंगी कि अगर कुछ है फिर आप पुलिस के पास पहले जाइए, फिर उसके बाद देखते हैं क्या होगा। वेरी गुड। और किसी का कोई एक्सपीरियंस है विच यू थिंक दैट समटाइम इन आर पर्सनल लाइफ वी हैव सम एक्सपीरियंसेस विच हेल्प अस इन आर प्रोफेशनल लाइफ, ऐसा कभी होता है? और विल मेक अ विच मेक अस अ डिफरेंट पर्सन एज अ प्रोफेशनल सोशल वर्कर, सो देन इट एनेबल्स अस आइदर टू हैव फेथ और नॉट टू हैव फेथ इन अ मशीनरी लाइक द पुलिस विच इज सपोज टू डिलीवर जस्टिस। मैम बताइए। एक्चुअली जो पुलिस के बारे में एक हमारा जो हाइपोथेसिस है वो मैं भी एक यूनिफॉर्म वाला हूँ मैम। ये हाइपोथेसिस इसीलिए बनता है कि हम फिल्म देख लेते हैं या तो सीरियल में वो कुछ और उनको प्रोजेक्ट करते हैं या कैरिकेचर और कुछ करते हैं। प्रैक्टिकली जब तक हम उनसे इंटरेक्ट नहीं करेंगे उनसे नहीं मिलेंगे, एक्चुअली ऐसे नहीं है मैम। अगर एक ऑर्गेनाइजेशन में मेरे 15 लाख सोल्जर्स है उसमें से कोई एक आधा खराब निकलेगा हम पूरा नहीं कर सकते मैम। अगर आप राइट, यहाँ बात करेंगे 6 फरवरी 2023 को तुर्की में बड़ा सा भूकंप आया था मैम, सीरिया में तुर्की में। राइट, ये मैं अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। ये जो पुलिस है यस, हमारे इंडिया से भी आए थे मैम, राइट, एनडीआरएफ टीम आए थे और कुछ मेडिकल टीम्स आए थे। यहाँ का जो पुलिस है मैं देखा हूँ तो पुलिस कभी मैम खराब नहीं होता। हाँ कभी उनके पास ड्यू टू प्रेशर वो आपको हेल्प नहीं कर पाए होंगे, इसका मतलब नहीं कि मैम वो ठीक नहीं है। करेक्ट, जी मैम। ठीक है। और कोई कुछ बताना चाह रहा है? दोज हु आर ऑनलाइन, एनीबडी वांट्स टू शेयर एनी एक्सपीरियंस विच मे नॉट बी सो एनकरेजिंग, दैट आल्सो यू कैन शेयर, बिकॉज इट इज ऑन द बेसिस ऑफ आवर एक्सपीरियंसेस दैट वी विल बी एबल टू अंडरस्टैंड दिस कोर्स। एनीबडी वांट्स टू से एनीथिंग एल्स बिफोर आई प्रोसीड? ओके, so I am reinforcing what is there. Can you see the slide that police has three basic characteristics? One, the police force is organized, maintained and directed by the states of the Indian Union. Two, it is horizontally stratified like military forces. अब stratification क्या होती है police force में, आपको क्या समझ आ रही है आपके हिसाब से? CRPF नाम सुना है कभी? DIG यस मैम, नाम सुना? हाँ, तो स्ट्रैटिफिकेशन मतलब क्या क्या होता है? हायरार्की होती है क्या? पुलिस जो है अगर सीआरपीएफ को देखेंगे वो कोई भी स्टेट में वो काम कर सकता है डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन और गवर्नमेंट की करेक्ट, ऑर्डर्स को। और पुलिस स्पेशली अगर हम पुलिस की बात करेंगे वो प्रोविंशियल हो जाते हैं मैम। मेरे पुलिस को अनलेस उड़ीसा पुलिस को बताया जाएगा कि वहां जाके हेल्प करो, वो बिहार में हेल्प नहीं कर सकते मैम, नहीं कर सकते, करेक्ट। बट सीआरपीएफ कर सकता है मैम। ये डिफरेंस गुड, सो आई एम एनकरेजिंग अदर्स व्हेन वी आर टेकिंग फीडबैक फ्रॉम द स्टूडेंट्स, आप ध्यान से सुनिए, आपका कोई तजुर्बा है वो शेयर कीजिए, बिकॉज दैट विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड द कोर्स बेटर, राइट? सो यूनिट टू में पुलिस और बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स, पेट्रोलिंग क्या है, सर्वेलेंस क्या है, पेट्रोलिंग क्या है आपके हिसाब से? पेट्रोलिंग करती है क्या आपके एरिया में ये पुलिस? कभी हाँ पेट्रोलिंग मैम, होती है? होती है कैसे ना। होती है, हाँ क्यों मैडम, होती है होती है ना। पेट्रोलिंग? हाँ
क्यों पड़ती है पूजा पेट्रोलिंग की आवश्यकता? मैम जो रात में चोरी वगैरह होती है ना, इसलिए कोई कोई पेट्रोलिंग ड्यूटी पड़ते हैं। चोरी सिर्फ रात को होती है? हाँ, नहीं, मैं पूछ हम तो रही दिखा है हूं। कि रात में ही, हम तो दिखा है कि रात में ही पेट्रोलिंग ड्यूटी पड़ते हैं। ओके, और किसी का कोई एक्सपीरियंस है? पुलिस सर्वेलेंस मतलब मॉनिटरिंग ऑफ पब्लिक प्लेसेस, कि कोई क्राइम या कोई डिसऑर्डर तो नहीं है। इट इज अ फॉर्म ऑफ प्रिवेंटिव एक्टिविटी। कई बार अंडर कवर, कई बार पुलिस अपने यूनिफॉर्म में नहीं पेट्रोलिंग कर रहे होते हैं। ऐसा देखा कभी कि यूनिफॉर्म में ही करते हैं पेट्रोलिंग? सिविल क्लोथ में भी कई बार पेट्रोलिंग होता है, ऐसा क्यों होता है? देखा है कभी पेट्रोलिंग? और पेट्रोलिंग से हम गुमराह करते हैं क्या आम आदमी को? ऐसा कभी लगता है आपको कि गुमराह कर रहा है पुलिस हमें? नहीं, सिविल? कभी नहीं हाँ, लगा, नहीं नहीं लगा। नहीं गुड, लगा है मुझे। ठीक है। सो पेट्रोलिंग और सर्वेलेंस की भी समझ हमें होनी चाहिए व्हाइल स्टडिंग दिस कोर्स। यूनिट 3 क्या कहता है? यूनिट 3 स्पीक्स ऑफ प्रोसिक्यूशन प्रोसेस एंड डिफेंस प्रोसेस। नाउ देयर इज अ टेक्निकलिटी इन दिस। द ऑब्जेक्टिव विद विच यूनिट 3 हैज बीन डिजाइंड आर एज फॉलोज। दिख रहा है आपको मेरा पीपीटी ना? हाँ मैडम, दिख रहा है। वेरी गुड। सो द 3 ऑब्जेक्टिव विद विच यूनिट 3 हैज बीन डिजाइंड आर एज फॉलोज। द फर्स्ट इज टू अंडरस्टैंड द रोल ऑफ प्रोसिक्यूशन एंड प्रोसिक्यूटर्स इन द क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। द सेकेंड इज टू रिकग्नाइज द इंपॉर्टेंस ऑफ डिफेंस एंड डिफेंस काउंसिल। थर्ड इज टू आइडेंटिफाई द ऑब्लिगेशंस ऑफ द डिफेंस काउंसिल टू प्रोटेक्ट द अक्यूज्ड पर्सन। प्रोसिक्यूशन क्या है? प्रोसिक्यूटर कौन है? डिफेंस कौन है? डिफेंस काउंसिल का क्या रोल है? और ऑब्लिगेशंस क्या है डिफेंस काउंसिल के, कि वो अक्यूज्ड पर्सन को कैसे प्रोटेक्ट करेगा? ये सब यूनिट 3 का हिस्सा है। अब रोल ऑफ प्रोसिक्यूशन इन अ क्रिमिनल ट्रायल, इस पे आते हैं। द रोल ऑफ प्रोसिक्यूशन इन अ क्रिमिनल ट्रायल इन्वॉल्व्स टू असिस्ट द कोर्ट टू अराइव एट द ट्रुथ, सच्चाई पे पहुंचना, टू डू जस्टिस बिटवीन द कम्युनिटी एंड द अक्यूज्ड। अब आप मुझे बताइए कि अगर जस्टिस करना है एक व्यक्ति की किसी क्राइम क्रिमिनल एक्टिविटी पे या डिविएंट बिहेवियर पे, और कम्युनिटी को प्रोटेक्ट करना है उससे, तो आपको क्या लगता है ऐसा हो सकता है कि अगर मैं डिविएंट बिहेवियर कर रही हूं या कर बैठी हूं, या कोई क्रिमिनल एक्टिविटी मेरे से हो जाती है, मैं भी कम्युनिटी का हिस्सा हूं कि नहीं हूं? इज द कम्युनिटी इन एनी वे रिस्पॉन्सिबल फॉर माई क्रिमिनल एक्टिविटी इज माई क्वेश्चन। हैव यू अंडरस्टूड माई क्वेश्चन? आप लोग हो के चाय पीने चले गए? यस मैम है। मैं ये सजेस्ट कर रही हूं कि रोल ऑफ प्रोसिक्यूशन इन अ क्रिमिनल ट्रायल में ये बताते हैं हमारा सिलेबस, दैट द कोर्ट नीड्स टू बी असिस्टेड टू अराइव एट द ट्रुथ एंड टू डू जस्टिस बिटवीन द कम्युनिटी एंड द अक्यूज्ड पर्सन। प्रोसिक्यूटर हैज टू बिकम फेमिलियर विद द फैक्ट्स ऑफ द क्राइम, टॉक टू द विटनेसेस, स्टडी द एविडेंस, एंटिसिपेट द प्रॉब्लम्स एंड डिवेलप अ ट्रायल स्ट्रैटेजी। द प्रोसिक्यूटर प्रेजेंट्स आर्ग्यूमेंट्स एंड एविडेंस फॉर द गिल्ट ऑफ द अक्यूज पर्सन। ऑन अ डेली बेसिस प्रोसिक्यूटर्स आर इन्वेस्टिगेटिंग एंड चार्जिंग क्राइम्स, निगोशिएटिंग प्ली डील्स एंड ट्राइंग केसेस इन कोर्ट। तो चाहे हम कह रहे हैं कि हम टीवी देख के, सीरियल देख के कभी कभी गुमराह हो जाते हैं, मैं ये सजेस्ट कर रही हूं परसों से कि कभी कभी हम टीवी देख के, सीरियल देख के कुछ सीख भी सकते हैं। ये मेरा हाइपोथेसिस है। अब उस हाइपोथेसिस के बेसिस पे आगे बढ़ने से पहले मैं ये पूछना चाह रही हूं आप लोगों से, क्या हो सकता है कि मैं जिस समाज में रहती हूं, जिस कम्युनिटी में रहती हूं, मैं किसी, अगर मैंने कोई क्राइम किया है तो मैं किसी कम्युनिटी का हिस्सा हूं या नहीं हूं, पहले ये बताओ। अक्यूज होने से पहले, अक्यूज होने के साथ हाँ मैं साथ हिस्सा हूँ। गुस्सा हूं,
तो मेरा सवाल ये है आप सबसे, एज प्रोफेशनल सोशल वर्कर्स इन द मेकिंग, कि इफ आई हैव कमिटेड अ क्राइम, इज द कम्युनिटी रिस्पॉन्सिबल फॉर माई क्राइम, और एम आई सोलली रिस्पॉन्सिबल फॉर माई क्राइम? ऐसा कोई वारदात एक्सपीरियंस आपको जहन में आता है जो ट्रिगर करता है कि मैं ये सवाल क्यों पूछ रही हूं? वो भी आप बता सकते हो कि व्हाई एम आई आस्किंग दिस क्वेश्चन. सीधा सीधा पाठ पढ़ाओ और हमें छोड़ दो. एक तो ये तरीका है. एक ये है कि हमें चीजों की तह तक जाना है, एनालाइज करना है, जो डेटा हमें दिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है सिलेबस में, उस पर विचार करना है. उसके लिए ये क्वेश्चंस बीच बीच में आपसे पूछे जा रहे हैं. इज दैट एक्सेप्टेबल? मैं पूछ सकती हूँ सवाल? यस मैम, पूछ सकते हैं ना. तो अब आप बताओ, हम तो ज्यादातर क्या देखते हैं, जो समझते हैं, टीवी में, सीरियल्स में, न्यूज़पेपर में, ऑनलाइन इंफॉर्मेशन में, कि किसी ने क्राइम कमिट किया, किसी ने कोई डिविएंट बिहेवियर किया, उसको हम एंटी सोशल एलिमेंट कहते हैं. हम अपनी थ्योरी को, कल की थ्योरी को याद करके कई बार बोलते हैं, हाँ उसके शक्ल से ही लग रहा था कि वो चोर है, उसके कपड़ों की उसकी चाल से ही लग रहा था कि वो क्राइम करने वाला है. हाँ जब वो हम ट्रैफिक सिग्नल पे रुके थे और किसी ने छीन लिया किसी की महिला की चेन, तो हम कहते हैं हाँ मुझे दूर से लग रहा था कि वो कहीं अजीबो गरीब हरकत कर रहा है, नॉर्मल वे में नहीं चल रहा है, नॉर्मल बिहेवियर नहीं है, तो आई एम नॉट सरप्राइज के उसका चेन खींच लिया. कुछ लोग हम बोलते हैं सांझ ढलते ही, मतलब जैसे अंधेरा होने लगता है, तो हम बच्चों को कहते हैं कि तुम घर आ जाओ, उस समय मत खेलते रहो बाहर. आजकल तो बहुत कम लोग खेलते हैं पार्क में, लेकिन हम लोग जब शाम को खेलते थे रेगुलरली स्कूल के बाद, तो ये बोला जाता था कि अंधेरा होने से पहले घर आ जाओ. वन ऑफ द रीजंस वाज एंटिसिपेटिंग दैट सम एंटी सोशल एलिमेंट विल बी गोइंग कमिंग क्रॉसिंग. तो ये सब जो मैं एग्जांपल दे रही हूँ, इनमें से आपको कुछ फेमिलियरिटी लग रही है कि कुछ हमारे समाज का भी या हमारी सोशलाइजेशन का भी कोई जिम्मेदारी है जो हमें डर, हम में डर बिठाती है या हम में डर बैठ जाता है? बताइए, एज अ प्रोफेशनल सोशल वर्कर पूछ रही हूँ मैं, पर्सनली नहीं पूछ रही हूँ. एग्जाम्पल पर्सनल हो सकते हैं, लेकिन दीज एग्जाम्पल्स आर बीइंग गिवन सो दैट एज अ प्रोफेशनल सोशल वर्कर यू कैन थिंक अबाउट एंड गिव मी योर फीडबैक. थोड़ा वीडियो ऑन कर सकोगे तो अच्छा रहेगा, जो जो कर सकता है. हाँ बताइए, सवाल समझ आ गया या फिर से बताऊं? कोई क्रिमिनल एक्टिविटी हो, कोई क्राइम कमिट हो, छोटा या बड़ा, किसी को हम गिल्टी ठहराने का प्रयास करें, अक्यूज्ड पर्सन को प्रोसिक्यूटर कटघरे में खड़ा करें, वहां तक तो जा रही है बात टेक्निकल पढ़ाई में. मैं आपको एक सोशल एंगल की, कम्युनिटी एंगल की तरफ ध्यान देने का प्रयास कर. अभी समझा मेरा क्वेश्चन? घबरा तो नहीं रहे ना मेरे क्वेश्चन से आप लोग? नहीं मैम. मैम का ये क्रिमिनल दिमाग कहाँ से आ रहा है? ऐसे ऐसे सवाल, ऐसा नहीं हो रहा है ना? नहीं. तो सोच के बताओ, आपस में भी बात करो, मुझे भी बताओ कि क्या ये भी एक एंगल है, वो आएगा किसी हिस्से में बाय टुमारो. मेरे तो इसमें 42 स्लाइड्स हैं, सो दे विल सम एंगल, दिस पार्ट विल डेफिनेटली नीड्स टू बी डिस्कस्ड और एनालाइज्ड और रिफ्लेक्टेड अपॉन. कि डिवियंस की जब बात होती, कल भी याद है हम शायद कल या परसों का बात कर रहे थे, जब मैं अब्यूज की बात कर मेंशन करा था, ऐसे कि कई बार ग्रोइंग अप में कुछ चाइल्ड अब्यूज होता है, पेरेंटल कॉन्फ्लिक्ट होता है, तो बच्चे में कोई डिवियंट बिहेवियर पनपने लगता है जिसका पेरेंट्स ध्यान नहीं रख पाते क्योंकि वो खुद भी कॉन्फ्लिक्ट में होते हैं या कॉन्फ्लिक्ट से गुजर रहे होते हैं, या कुछ परिवारों में फाइनेंशियल क्राइसिस होता है तो अनजाने में कोई बच्चा अपने पेरेंट को किसी तरह की चोरी करता हुआ देखता है. कई बार आपने देखा होगा जॉइंट फैमिलीज होती हैं, ठीक है, ऊपर नीचे ताया जी चाचा जी
बड़ी जेठानी, छोटी देवरानी, ऐसे तीन चार फ्लोर्स में लोग रहते हैं, ठीक है। जाने अनजाने में किसी एक एक न्यूक्लियर फैमिली में, उसी में से एक न्यूक्लियर फैमिली के कोई फाइनेंशियल क्राइसिस आती है, ठीक है। तो बिकॉज दे आर हैविंग शेयर्ड किचन, शेयर्ड स्पेस, शेयर्ड लिविंग, किसी के मन में आ सकता है कि भाई इनके पास तो है ज्यादा, क्या हो गया, हमने वहां क्या बोलते हैं डाइनिंग टेबल के कोने में थोड़े से पैसे रखे हैं, वो नहाने गए हैं, क्या हो गया, मैंने 500 रुपये इसमें से ले लिए, तो उसके वो तो कमा ही रहा है अच्छे से मेरे बड़े भाई साहब, और मैं तो क्राइसिस में आ गया हूं। और एक उनके बच्चे ने देख लिया पिताजी को वो पैसे उठाते हुए, और पिताजी ने उसको आंख मार दी कि चुप रहो, बोलना मत। एक छोटी सी वारदात है, ऐसे कोई दो चार वारदातें अगर हमारी लाइफ में हो जाए बचपन में, क्या ये हो सकता है कि बच्चे चोरी करना सीख जाएं, बच्चे झूठ बोलना सीख जाएं, एज एन एडल्ट हम उसको नॉर्मलाइज करें कि कुछ नहीं होता है, और नहीं फिर हम मैम, वो फॉलो सोशल साइलेंस करेंगे, की बातें करते हैं, बताइए। हाँ, बच्चे फॉलो करेंगे मैम फॉलो करेंगे ना। जी मैम। तो आपको लगता है कि जो लोगों को हम एंटी सोशल एलिमेंट्स बोलते हैं, और कई बार हम जिन कम्युनिटीज को बोलते हैं कि ये लोग ऐसे ही होते हैं, यहाँ जो लोअर इनकम ग्रुप के लोग रहते हैं हमारे स्लम पॉकेट में, कई बार जब मैं टाटा इंस्टीट्यूट में जॉब करती थी और कहीं हम होम विजिट के लिए जाते थे तो हाई राइज बिल्डिंग्स के बगल में ही चौल थे, चौल के बगल में ही कॉलेज थे, कॉलेज के बगल में ही टपरी थी, टपरी के बगल में ही दुकानें थी। आप में से किसी ने देखा होगा कैसे कुछ शहरों में हाई इनकम ग्रुप और लो इनकम ग्रुप पास पास ही रहते हैं, ऐसा नहीं है जो हमारे घरों में महिलाएं आती हैं या बम्बई की घरों में जो महिलाएं जाती हैं, बाइयां बोलते हैं उनको, खाना पकाने, बर्तन धोने, झाड़ू पोछा करने, वो कहाँ से आती हैं, जो ड्राइवर इनकी गाड़ियां साफ करते हैं, लोगों की गाड़ियां हाई साफ करते सोसाइटी के हैं। बाहर जो मैम स्लम्स होता है या तो कुछ झुग्गियां झोपड़ी होता है तो उनमें से आते हैं मैम। हाँ, उनमें से आते हैं। तो जब तक हम हमारा काम निकलता है, काम निकलता है मतलब क्या, हमारे बर्तन साफ हो जाते हैं, हमारा घर साफ हो जाता है, हमें सब अच्छे लगते हैं। हाँ, कभी आपने नोटिस किया है, हम भी, मैं भी इंक्लूडेड हूं उसमें, अभी आपने नोटिस किया है कि हम एक नजर रखते हैं वो काम करने वाली महिला पे, क्यों नजर रखते हैं, हमारे मन में क्यों डाउट आ रहा है कि वो कुछ उठा ले जाएगी, फिर हम उनको एंटी सोशल एलिमेंट बोलते हैं, फिर हम कहते हैं कि यही लोग क्राइम कमिट करते हैं। ऐसी चर्चा कभी सुनी है आपने, कॉन्वर्सेशंस हाँ आपस में, सुने मैम, क्यों क्यों सुने। होती है ये कॉन्वर्सेशंस, वही मैं इसमें मैम समझने दो का। चीजें इन्वॉल्व है, एक है कि फाइनेंस इन्वॉल्व है, हम ये सोचते हैं कि उनका फाइनेंशियल जो सोसाइटी में उनका फाइनेंशियल स्टेटस है वो थोड़ा नीचे है तो वो कर सकते हैं, ये हमारा एक असम्पशन होता है। दूसरा होता है कि हमारा दिमाग में आ गया कि नहीं वो कुछ ले जाएगा ये करेगा, वो मियरली हमारा एक सस्पेंस होता है मैम, इसीलिए हम करते हैं। और अगर कोई चोरी हुई, खुदा ना खासा, हमारी सोसाइटी में अगर किसी की गाड़ी का शीशा टूटा, अगर किसी की साइकिल चोरी हुई, अगर किसी की चेन अपने कहीं गिर गई सीढ़ियों में, लेकिन मालूम नहीं है सीढ़ियों में गिरी है, तो हम क्या ये सोचते हैं सबसे पहले कि सीढ़ी में गिरी होगी, कि बाथरूम में गिरी होगी, कि मेरे अपने घर में गिरी होगी, हम नहीं क्या मैम, सोचते नहीं, हैं, हम क्या हमारा सोचते पहले हैं, थॉट्स वही जाता हम है तो कि जो ये काम हाँ, कर रहे हैं। क्यों क्यों मैं पूछ रही हूँ, क्यों, ये तो समझा दूंगी मैं तुमको कि प्रोसिक्यूशन कैसे होता है, तुम भी जान लोगे प्रोसिक्यूशन कैसे होता है, लेकिन ये जो सोशल एंगल है ये इसकी चर्चा करनी आवश्यक है, बताइए ऐसा क्यों हो रहा है। मैम ऐसे लगता है कि वो वांटिंग पीपल है तो वही उठाए होंगे पहले, फाइनेंशियली वो वीक है, उनको पैसे की जरूरत है, लिए होंगे। बाद में हम लोग सोचते हैं, जैसे नेक्स्ट स्टेप दूसरा सोचते हैं, पहला उनके ऊपर ही थोड़ा डाउट जाता है। और क्या बोलना चाह रहा है कोई, किसी
किसी का और कोई ओपिनियन है? फिर मेरा एक और एंगल है इसमें जो मैं जोड़ना चाह रही हूँ। कोई कुछ और बोलना चाह रहा है? अब मैं एक और मैम, बहुत सारे रियल लाइफ केसेस ऐसे हुए हैं, मतलब बहुत जगह हम देख पा रहे हैं कि जो भाई लोग होते हैं वो आके काम करते हैं, सीसीटीवी में भी रिकॉर्ड हुआ है कि काम करते हैं, कोई चीज चुरा के ले जाते हैं, इसीलिए डाउट पहले उनको ही जाता है। ठीक है पूजा, आप कुछ बोलना चाह रहे थे? नो मैम नो। अच्छा अब मैं एक और एंगल बोलना चाह रही हूँ जो आपको कठिन लगेगा, लेकिन उस पर चर्चा आप करो और मुझे बताओ। अगर ऐसा हो कभी, जो हो सकता है, जो हमारे स्टूडेंट्स के साथ भी हुआ है जो हॉस्टल में रहते थे टिस में, कि हम खुद गरीब घर के हैं लेकिन हमें पढ़ने का मौका मिला है, और जब हम एग्जाम्पल हमारे सामने आते हैं सीसीटीवी पे, टीवी पे, ऑनलाइन पढ़ाई में, केस स्टडी में, वो भी गरीब घर के हैं, तो हमारे ऊपर क्या बीतती है? आप मेरा सवाल समझ गए हो? नहीं मैम, मैं समझ नहीं पाई। मेरा सवाल ये है कि एक तो एंगल वो है जो मैं कह रही हूँ कि अपर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास परिवार हैं, जिनका कोई फाइनेंशियल लॉस हो गया, या जो जाने अनजाने में अपने सोशलाइजेशन के वजह से जो बाई आती है काम करने उस पर डाउट करते हैं, जो कूड़ा उठाने वाला है उस पर डाउट करते हैं, जो ड्राइवर उनकी गाड़ियां साफ करते हैं उस पर डाउट करते हैं, या जो चौकीदार सिक्योरिटी गार्ड है उस पर डाउट करते हैं, अगर कुछ एक्स्ट्रा एक्टिविटी हुआ। अब मैं ये कह रही हूँ कि अगर हम ही, मैं अगर किसी नॉट सो वेल ऑफ घर में हूँ, ठीक है, फर्स्ट जनरेशन लर्नर हूँ, जैसे मेरे हमारे कई स्टूडेंट्स थे जो हॉस्टल में आके रहते थे, और जब अनजाने में कोई चोरी हुई तो उसके ऊपर उंगली उठाई गई कि इसी ने चोरी की होगी क्योंकि ये गरीब घर का लड़का है, तो हमें एज अ प्रोफेशनल सोशल वर्कर कैसा रिस्पॉन्स आएगा? अभी समझे हो मेरा सवाल? हाँ मैम समझ रहे हैं। तो फिर कैसे डील करना चाहिए? क्वेश्चन ठीक है? क्वेश्चन तो गलत नहीं है ना? नहीं नहीं मैम, क्वेश्चन ठीक है। ठीक है तो आंसर क्या है इसका, डील कैसे किया जाए? मैम एक काउंसलिंग की जरूरत है शायद। अच्छा किसकी करनी है काउंसलिंग? मतलब अगर कुछ ऐसे चोरी हुआ है, अगर कोई हमारा जो कॉलीग है वो कर रखे हैं, ले रखे हैं गलती से, तो आज सोशल वर्कर अगर कोई आ रहे हैं हमारे पास, तो शायद वो उनको काउंसलिंग करना चाहिए कि ये सब, जैसे आप रह रहे हैं जहाँ, ये सब नहीं करना चाहिए, कुछ उनको, जैसे हम लेमन लैंग्वेज में ब्रेन वॉश बोलते हैं, शायद वो उनका फिर बाद में माइंडसेट चेंज हो जाए। अगर मैं आपकी आपकी अगर मैं पूजा की रूममेट, जी मैम, ठीक है, और मेरे ऊपर किसी ने बोला कि तुम ही ने चोरी की होगी, मैंने तुम्हें देखा उधर जाते हुए, जब मैं वॉशरूम गई थी तो मैंने देखा कि तुम मेरे बक्से की तरफ जा रही थी, मेरे बेड की तरफ जा रही थी, मैंने यहीं रखा था बेड के पास ही उतार के कुछ अपनी चेन अंगूठी कुछ भी, कुछ मदद कर Unless, जैसे वो बोल रहे हैं कि देखे हैं, ठीक है, unless आप accept कर रहे हैं कि हाँ मैंने लिया हूँ, तब तक वो पता कैसे चलेगा कि वो सही बोल रहे हैं जो बोल रहे हैं? हाँ, अगर accept कर लिए हैं कि हाँ मैंने गलती से उठाया हूँ, तो काउंसलिंग हो सकता है मैम। अगर कोई मान लीजिए कि ऐसे ही कोई ब्लेम लगा दे, कुछ भी केसेस ऐसे होता है अननेसेसरी ब्लेम लगाते हैं, तो उसमें तो फिर प्रूफ नहीं हो पा रहा ना, मैंने लिया हूँ नहीं लिया हूँ, नहीं प्रूफ नहीं हो पा रहा है। आप लोग ने बिल्किस बानो का केस पढ़ा है, सुना है? नहीं पढ़े। गुजरात केस है मैम, वही मैं पूछ रही हूँ, बिल्किस बानो के केस के ऊपर कुछ दिनों से रायट विकम है, वो कुछ दिनों से उसे चर्चा हो रही है, और किसी ने एक आर्टिकल लिखा है, एक स्टूडेंट है टाटा इंस्टीट्यूट की, बिल्किस बानो रेप केस टाइप करो, और मैं आप लोगों की अटस न्यूज मामी है कि सुप्रीम कोर्ट स्क्वैशेस अर्ली रिलीज ऑफ 11 लाइफर्स इस केस में। हां तो अगर आपको रियल लाइफ
एग्जाम्पल लिया मैंने, तो इसमें क्या रोल है सोशल वर्कर का या जस्टिस का, कैसे होगा इसका केस निकालो, इस ये पीपीटी के बाद मैं उस केस पे चर्चा करना चाहती हूँ। ये पीपीटी का जो आज का पोर्शन है ना खत्म करके, आई वॉन्ट यू टू रीड दैट बिल्किस बानो केस, और आप बिल्किस ये जो मैं पढ़ रही हूँ इसको ध्यान में रखना जब वो केस को अभी रीड करेंगे आधे घंटे बाद। कर सकते हैं BILKUS BANO बिल्किस बानो, मिला है? मिला है वो केस? यस मैम। हाँ उसका उसका लिंक निकाल के रखो। फोर्टीन फैमिली मेंबर्स उसके इन्वॉल्व थे उसमें। और जस्टिस उसको एक मैम टाइम्स ऑफ इंडिया में हाँ एक आर्टिकल आया है उसमें पूरा डेट वाइज दे रखा है कब क्या हुआ था क्या हुआ था पूरा दे रखा है। करेक्ट, तो उसको अभी हम स्टडी करेंगे आधे घंटे बाद, उसको सेव करके रखो क्योंकि आई वांट यू टू रिलेट दिस थ्योरी व्हिच आई एम टीचिंग नाउ फ्रॉम द टेक्स्ट टू द केस व्हिच इज अ करंट ऑनगोइंग केस। और जब ही एज सोशल वर्कर्स हमें नॉलेज होनी चाहिए कि कौन सा केस रेलेवेंट है हमारे इस वक्त न्यूज में, ताकि हमें हैरानी नहीं हो कि अगर कोई बोले कि तुम्हें ये केस मालूम है एज अ प्रोफेशनल सोशल वर्कर, हम कहेंगे नहीं मालूम, ऐसा नहीं होना चाहिए। सो आफ्टर हाफ एन आवर यू रीड द पॉइंट्स फर्स्ट, लेट मी कंप्लीट दिस दैट मच 20 ऑफ दिस स्लाइड्स, बाकी 20 कल के लिए है, ठीक है? अभी मैं 7th पे हूँ तो आधे घंटे में हुआ होगा, आधे पौने घंटे। सो कमिंग बैक टू यूनिट 3 प्रोसेस, और इसको ध्यान में रखना, इसलिए ध्यान से देखना अगले 10 स्लाइड्स, क्योंकि इस केस के सिलसिले में हम इसको रिलेट करेंगे। यूनिट 3 दिख रहा है स्लाइड, प्रोसिक्यूशन प्रोसेस और डिफेंस प्रोसेस। यस मैम। अंडरस्टैंड द रोल ऑफ प्रोसिक्यूशन एंड प्रोसिक्यूटर इन द क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, रिकॉग्नाइज द इंपॉर्टेंस ऑफ डिफेंस एंड डिफेंस काउंसिल। ये टर्म लिखो अपने नोटबुक में क्यों हमें वो केस में देखना है कि डिफेंस था नहीं था, है नहीं है, प्रोसिक्यूशन का मतलब क्या है। आइडेंटिफाई द ऑब्लिगेशंस ऑफ डिफेंस काउंसिल टू प्रोटेक्ट द अक्यूज्ड पर्सन। इस केस में बिल्किस बानो इज द अक्यूज्ड पर्सन, ठीक है? सो व्हाट इज द रोल ऑफ प्रोसिक्यूशन इन अ क्रिमिनल ट्रायल? द रोल इन्वॉल्व्स टू असिस्ट द कोर्ट टू अराइव एट द ट्रूथ, सच्चाई पे पहुंचना, to do justice between the community and the accused person. Prosecutor has to become familiar with the facts of the crime. वो सारी जानकारी होनी चाहिए, उसके पास सारे factual information होना चाहिए. He or she should talk to the witness and the witness or the witnesses. उनसे पूरी जानकारी लेनी है, notes बनाने हैं, systematically enlist करना है उन facts को, evidence को study करना है, evidence क्या है उसको पहचानना है, समझना है, एंटिसिपेट प्रॉब्लम्स कि जब वो केस प्रेजेंट कर रहा है कोर्ट में, अक्यूज पर्सन को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो क्या क्या सवाल आ सकते हैं जिनका जवाब उसके पास होना चाहिए, एंड देयर आफ्टर ओनली ही कैन डेवलप अ ट्रायल स्ट्रेटजी। तो उसको टेक्निक्स और स्किल्स भी आने चाहिए टू प्ले हिज रोल एज अ प्रोसिक्यूटर इफ ही वॉन्ट्स टू हेल्प द क्लाइंट or the accused person to get justice. The prosecutor presents arguments and evidence for the guilt of the accused person. On a daily basis, prosecutors are investigating and charging crimes, negotiating plea deals and trying cases in court. The prosecutor ke paas ek hi case nahi hota hai, kai cases hote hain. To wo mix up nahi kar sakta ki oh main bhul gaya, aisa nahi tha, waisa tha, waisa nahi tha. Systematically har ek ki file maintain honi hai, सिस्टमैटिकली विटनेसेस की डेटा होना है, सिस्टमैटिकली सारा एविडेंस का डॉक्यूमेंटेशन होना है, सिस्टमैटिकली सारी
स्ट्रेटेजाइजिंग करनी है, सिस्टमैटिकली सारी इंक्वायरी करनी है और सिस्टमैटिकली प्रेजेंट करनी है. सो व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ डिफेंस काउंसिल इन द जुडिशियल. एक मिनट होल्ड, एक मिनट रुकना हा? कोई आ गया मेरे दरवाजे पे, मैं एक मिनट में. Okay, so what is the importance of defense counsel in the judicial process? There are four major points here. One is to ensure fair trial. Defense counsel provides safeguard by ensuring the trial process is fair and maintains its integrity. Fairness in the trial is an extremely important part of the defense counsel. Theek hai? The second is to protect the innocent. Defense counsel works to uphold the rights of the innocent. Usko innocent व्यक्ति के राइट्स को अपहोल्ड करना है, ये ह्यूमन राइट्स के अंतर्गत आता है. थर्ड क्या है, प्रिजर्विंग कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स. द डिफेंस काउंसिल इज एसेंशियल टू प्रोवाइड टू प्रोटेक्ट द राइट्स ऑफ द डिफेंडेंट. एंड फोर्थ इज एक्सपर्ट लीगल रिप्रेजेंटेशन करने की उसके पास काबिलियत होनी चाहिए. लीगैलिटी इसका मतलब जो लॉज ऑफ द लैंड है उसकी समझ भी होनी चाहिए, उसको प्रेजेंट भी करने क्या उसको आना चाहिए, उसको इंटरप्रेट करना भी आना चाहिए, उसको यूज भी करना आना चाहिए, सच दैट द अक्यूज्ड पर्सन को उसके राइट्स मिले. ठीक है. सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ प्रिजम्पशन ऑफ इनोसेंस. इट मींस द लीगल राइट दैट स्टेट्स दैट अ पर्सन इज इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी. ये वाक्य सुना है कभी, दैट You are innocent until proven guilty. इसका मतलब क्या है? जैसे अभी You are innocent until proven guilty. This is called presumption of innocence principle in India. जब तक आप दोषी साबित नहीं हो सकते होते हो तब तक आप innocent हो. Correct. आपके आपके सामने ऐसा कोई आया परिस्थिति जिसमें किसी को अक्यूज किया गया लेकिन जब जब वकालत हुई या जब आमना सामना हुआ, जब पुलिस ने इंटरवीन किया या डिफेंस काउंसिल ने कुछ प्रेजेंट किया, तो जिस जो अक्यूज पर्सन था, नहीं मिला ऐसा कभी भी वारदात? नहीं नहीं कभी नहीं देखी. कभी नहीं देखे, कभी सुना है, टीवी में देखा है, न्यूज में पढ़ा है? हाँ, टीवी में, न्यूज में देखे. हाँ, बताइए. इसका बेस्ट एग्जांपल है जो डीआरडीओ का साइंटिस्ट फ्रेम हुए थे, जिनको अभी कोर्ट ने रिहा कर दिया कि ये इनोसेंट है. वो रिसेंट केस है, उसका थोड़ा डिटेल बताओ, क्योंकि सब कह रहे हैं उन्होंने नहीं, उन्होंने कभी नहीं ऐसा देखा. मैम उनका नाम मैं भूल गया साइंटिस्ट का, गूगल करो. अभी तो गूगल बाबा हमारा साथ दे रहा है, हमारा कोई परीक्षा थोड़ी है, हम तो रिविजिट कर रहे हैं, हम तो ये सेफ स्पेस है पढ़ाई करने के लिए. इसमें कोई अभी एग्जाम जब होगा तब होगा, अभी तो हम चर्चा के मोड में है ना. नहीं तो ढूंढ के बताना, कल बताना, अगर अभी नहीं मिल रहा है इमीडिएटली बताना भी जरूरी नहीं, कल बताना. मैं कल बताऊंगा पूरा केस. हाँ पूरा बताओ, ये तुम्हारा काम है. जैसे अभी उसको बोला था ना काम, वो 5:30 बजे करूंगी, क्या नाम था उसका, जैस्मिन ना, वो मैंने बोला था जब उसका क्लास नौकरी खत्म होगा तो शी विल शेयर सम ऑफ हर स्टोरीज, नॉट स्टोरीज, लाइक हर एक्सपीरियंसेस फ्रॉम हर वर्क, वी विल कम टू दैट लेटर. ठीक है. सो यू राइट डाउन प्रशांत, दिस इज योर जॉब टू शेयर. सो वी वर टॉकिंग अबाउट पर्सन इज इनोसेंट, हाँ, पर्सन इज इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी. ये सारा पहलू यूनिट 3 का था. अब यूनिट 4 में क्या आता है, जुडिशियल प्रोसेस. जुडिशियल प्रोसेस में ऑब्जेक्टिव्स क्या बताए गए हैं? 1 टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ एडजुडिकेशन प्रोसेस एंड जस्टिस, 2 टू आर्टिकुलेट द हायरार्की एंड रोल ऑफ द कोर्ट्स, एंड 3 टू एनलिस्ट द राइट्स ऑफ द अक्यूज्ड पर्सन. ठीक है, ये तीन ऑब्जेक्टिव्स जुडिशियल प्रोसेस में आते हैं. नाउ व्हाट आर द राइट्स ऑफ द अक्यूज्ड पर्सन. अक्यूज्ड पर्सन के 12-13 राइट्स हैं. राइट्स हैं,
मैं क्यों रिपीट कर रही हूं, ये नहीं कि तुमने मुझे अक्यूज कर दिया और मेरे कोई राइट्स नहीं है, तुम चुप रहो तुम कुछ नहीं बोल सकते. नो, आई हैव द राइट. क्या क्या राइट्स है? नोटिस ऑफ एक्यूजेशन, अगर आपने मुझे अक्यूज किया, आई नीड टू बी गिवन द नोटिस इन राइटिंग ऑफ एक्यूजेशन. वॉट इज द एक्यूजेशन बींग लेविड ऑन मी? टू, वॉट इज द अरेन्जमेंट? थ्री, डेफिनेटिवनेस ऑफ पीनल स्टैट्यूट्स. फोर, नो सेल्फ इंक्रिमिनेशन. फाइव, अनरीजनेबल अरेस्ट, सर्च और सीजर आप नहीं कर सकते. फाइव, नियर रिलेशंस टू बी इन्फॉर्म, माई पेरेंट्स और सिबलिंग्स और स्पाउस और चिल्ड्रेन और हुएवर इज देयर इन माई लिस्ट ऑफ नियर रिलेशंस, नियर एंड डियर वंस को इन्फॉर्म करना है आपको, लेके भग नहीं सकते आप मुझे. एन इम्पार्शियल इंक्वायरी हैज टू बी इंस्टीट्यूटेड. इम्पार्शियल प्रोसिक्यूटर हैज टू बी अपॉइंटेड. कॉम्पिटेंट डिफेंस काउंसिल को नियुक्त किया जाना चाहिए. आई हैव द राइट टू स्पीडी एंड फेयर ट्रायल. प्रिजम्पशन ऑफ इनोसेंस अंटिल प्रूवन गिल्टी, जो बात अभी हुई. आई हैव अ राइट टू कॉल विटनेस टू प्रूव माई पॉइंट. एंड ऑल्सो आई हैव अ राइट टू रीजनेबल बेल. तो ये सारे राइट्स अक्यूज के हैं जो हमें पता होने चाहिए एज अ प्रोफेशनल सोशल वर्कर, और जो जिनका वी कैन यूज दीज राइट्स इन आर फेवर सो दैट वी गेट जस्टिस फ्रॉम द लॉ ऑफ द लैंड. नाउ इससे ब्लॉक टू खत्म हो गया है. ब्लॉक थ्री क्या कहता है? ब्लॉक थ्री ऑफ MSW 32 कोर्स टॉक्स ऑफ क्रिमिनल जस्टिस प्रोसेसेस. क्रिमिनल जस्टिस प्रोसेसेस में चार यूनिट्स हैं. यूनिट वन टॉक्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन एंड प्रोसिक्यूशन प्रोसेसेस. यूनिट टू टॉक्स ऑफ ट्रायल प्रोसेसेस. यूनिट थ्री टॉक्स ऑफ करेक्शनल प्रोसेसेस. एंड यूनिट फोर टॉक्स ऑफ जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम. ये जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम की जब हम बात करेंगे, अभी मैं लिखती हूँ बिकॉज आई विल फॉरगेट. जो उस दिन मैं आपको बोल रही थी अबाउट सेंटर फॉर क्रिमिनोलॉजी एंड जस्टिस, जिसके प्रोफेसर विजय राघवन की बात मैंने कल परसों बताई, और प्रयास फील्ड एक्शन प्रोजेक्ट के लिए बोला आपको पढ़ने के लिए, मुझे नहीं पता आपने पढ़ा कि नहीं. और दूसरा, जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम की जब हम चर्चा करते हैं, वी ऑल्सो टॉक ऑफ अनदर सेंटर इन द स्कूल ऑफ सोशल वर्क इन टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल साइंसेज, विच इज कॉल्ड सेंटर. बड़ा सा नाम है बट मैं लिखती हूँ, सेंटर फॉर इक्विटी और जस्टिस फॉर वेमेन एंड चिल्ड्रेन. ये सेंटर जो है, ये रिलेटिवली नया सेंटर है इसमें, और इसकी चर्चा मैं इसलिए कर रही हूं क्योंकि इनकी फैकल्टी जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम के साथ काम करती है. ठीक है, इनमें आ रहे हैं डॉक्टर महुआ निगुड़कर, इसलिए लिख रही हूं. प्लीज गूगल दीज पीपल सो दैट यू कैन सी व्हाट वर्क दे डू. डॉक्टर महुआ निगुड़कर, डॉक्टर पेखम बासु, ये सब क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के साथ काम करते हैं. और सेंटर फॉर क्रिमिनोलॉजी एंड जस्टिस में प्रोफेसर विजय राघवन, इनके नाम गूगल करोगे तो आपको इतना डेटा मिलेगा कि आपको ये कोर्स समझने में बहुत हेल्प मिलेगी. डॉक्टर आशा मुकुंदन, इन्होंने बहुत काम किया, और डॉक्टर रोशनी नायर, और चौथी है डॉक्टर रुचि सिन्हा. दे आर वर्किंग विद द क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम एंड दे आर ऑल डूइंग वर्कशॉप्स, सेमिनार्स, एंगेजिंग विद पुलिस फोर्स. दे आर अंडरटेकिंग ट्रेनिंग प्रोग्राम्स फॉर पुलिस पर्सनल. आर यू गेटिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? जो हम पुलिस फोर्स की बात कर रहे हैं ना, दैट समटाइम्स वी थिंक दैट द पुलिस इज नॉट बिहेविंग एज ह्यूमेनली और empathetically to the common public as we would want it to be. But these people through the juvenile justice system and through their work are conducting capacity building workshops for police force at all levels in Mumbai and other parts of Maharashtra. So if you can write these points down, I would appreciate ki kal aap bataiye ki aapne padha to kya samjha in logon ki kaam se. This is my contribution to your work. So coming back to block 3, criminal justice processes consists of four units.
इन्वेस्टिगेशन एंड प्रोसिक्यूशन प्रोसेसेस, यूनिट टू क्या है ट्रायल प्रोसेसेस, यूनिट थ्री क्या है करेक्शनल प्रोसेसेस, और यूनिट फोर क्या है जुविनाइल जस्टिस सिस्टम. इज दिस क्लियर द फोर यूनिट्स के क्या नाम है जो ब्लॉक थ्री के अहम हिस्सा है. इज दिस क्लियर? यस मैम. ओके, सो क्रिमिनल जस्टिस प्रोसेसेस क्या है? क्रिमिनल जस्टिस प्रोसेसेस जो पिछले स्लाइड में उसको थोड़ा और इलेबरेट किया गया है. यूनिट वन कॉन्स्टिट्यूट्स इन्वेस्टिगेशन एंड प्रोसिक्यूशन प्रोसेसेस. उसमें क्या आता है? प्रोसेस ऑफ इन्वेस्टिगेशन एंड कॉग्निजिबल एंड नॉन कॉग्निजिबल ऑफेंसेस क्या है, कॉन्सेप्ट एंड प्रोसेसेस ऑफ फ्रेमिंग ऑफ चार्ज एंड विक्टिम कॉम्पेंसेशन स्कीम क्या है. यूनिट टू क्या है? यूनिट टू टॉक्स ऑफ ट्रायल प्रोसेसेस. ट्रायल प्रोसेसेस में क्या होता है? वेरियस स्टेजेस ऑफ अ क्रिमिनल ट्रायल हैव बीन एक्सप्लेन्ड एंड द कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स ऑफ द अक्यूज्ड एंड लीगल एड फैसिलिटी जो अक्यूज्ड को मिलेगी, मिल सकती है, मिलनी चाहिए, वो सब इसमें बताई गई है. यूनिट थ्री क्या है? यूनिट थ्री है करेक्शनल प्रोसेसेस. दिस कॉन्स्टिट्यूट्स द डेवलपमेंट ऑफ प्रिजन रिफॉर्म्स इन इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस, उनकी चर्चा की गई है, और कॉन्सेप्ट ऑफ प्रोबेशन एंड अदर अल्टरनेटिव्स टू इम्प्रिजनमेंट, उसकी चर्चा की गई. यूनिट फोर में क्या है? यूनिट फोर जो मैंने अभी बताया कॉन्स्टिट्यूट्स द जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम, सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट्स इन द जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम एंड सेलियंट फीचर्स ऑफ द जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम. ये जो जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम है जो मैं बता रही थी, ये फैकल्टी जो काम करती है उस पर, ये आफ्टर केयर होम्स और इंस्टीट्यूशंस जो जुवेनाइल्स इन कॉन्फ्लिक्ट विद लॉ है, ठीक है, जुवेनाइल्स इन कॉन्फ्लिक्ट विद लॉ, उनके साथ काम करते हैं ये लोग. और जो जुवेनाइल्स को इंस्टीट्यूशंस में रखा गया, आफ्टर केयर होम्स बोलते हैं उनको, उनके साथ काम करते हैं. तो दकियानूसी पुराने तरीकों के हिसाब से कल्चरल एक्टिविटीज, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज, वोकेशनल ट्रेनिंग किया जाता था, लेकिन आज के दौर में दे आर बीइंग एम्पावर्ड बाय एक्सप्लेनिंग द राइट्स दैट दे हैव. एंड जब वो आफ्टर केयर होम्स छोड़ेंगे तो उनको क्या जॉब्स मिल सकती हैं, समाज में अगर उनको इंटीग्रेट करना है, मेन स्ट्रीम में इंटीग्रेट करना है, तो उनको किस तरह की मेंटल हेल्थ ट्रेनिंग, मेंटल हेल्थ कैपेसिटी बिल्डिंग दी जाती है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, ताकि वो इंटिमिडेट ना हो, निराश ना हो, डिप्रेस्ड ना हो, डिप्रेशन के मरीज ना बन जाएं, समाज उनको पेरिफरी पे ना भेज दे कि ये तो दीज पीपल हैव बीन रिलीज्ड फ्रॉम जेल, दे वर कॉन्विक्ट्स, दे वर क्रिमिनल्स, वी डोंट वांट देम इन आवर सोसाइटी. ऑल दोस काइंड्स ऑफ स्पेसेस में दिस फैकल्टी इज वर्किंग फॉर द जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम. आर यू गेटिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू से नाउ? What is the importance of this unit? That's why I'm explaining. Now, unit one पे फिर से गौर करते हैं. Unit one, I'm repeating so that we can understand and recall, constitutes investigation and prosecution processes. इसमें क्या होता है? इसके चार objectives हैं. First objective क्या है? To understand the process of investigation of cognizable offences and non-cognizable offences by the police. Second objective क्या है? To analyze the various processes involved in framing of charge against the accused, कि जो accused person है उस पे charge क्या लगाया गया है. Third है to identify current practice and procedures for withdrawal of prosecution, and fourth है to have an understanding of the victim compensation scheme. What is victim compensation scheme? और उसका फायदा कैसे उठाया जा सकता है. So what are the pertinent questions now? Which I want you to reflect on. कि cognizable और non-cognizable offence क्या है? सबसे पहला cognizable offence किसको कहते हैं? अभी तुम उड़िया में, हिंदी में देख के बताओ मुझे Google बाबा translator से. Cognizable offence किसको कहते हैं और non-cognizable offence किसको कहते हैं? आप बीच बीच में आपको इन्वॉल्व करना जरूरी है, नहीं तो आप लोग का रुचि चला जाएगा और आप लोग का इंटरेस्ट चला गया तो आप लोग बोलोगे कि अरे ये तो बहुत कठिन है. अंग्रेजी में लिखा है, अब आप इसको ट्रांसलेट करके मुझे समझाओ हिंदी में.
A cognizable offense is an offense in which the police officer, as part of the first schedule or under any other law for the time being in force, can arrest the convict without a warrant and can start an investigation without the permission of the court. सीरियस क्राइम्स के लिए कॉग्निजिबल ऑफेंस टर्म यूज किया जाता है. अब इसको हिंदी में बताओ और उड़िया में एक दूसरे को समझाओ, फिर नॉन कॉग्निजिबल ऑफेंस की बारी आएगी. मैम कॉग्निजिबल ऑफेंस ये है कि कुछ केसेस का जो सीरियसनेस देख के पुलिस बिना अरेस्ट वारंट और या तो मजिस्ट्रेट के ऑर्डर के बिना वो इन्वेस्टिगेट शुरू कर सकता है, उसको बोलते हैं. और नॉन कॉग्निजिबल ऑफेंस में क्या होता है, वो लेस सीरियस ऑफेंस होता है, बेलेबल होता है, उसमें अरेस्ट वारंट इशू किया जाता है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन की जाती है, चार्जशीट बनाई जाती है. नॉन कॉग्निजिबल की बात, उसमें पुलिस को अरेस्ट वारंट चाहिए ही चाहिए. किसमें? हाँ Non-cognizable. जी मैम, करेक्ट, वेरी गुड. और इसके फीचर्स बताती हूं मैं. नॉन कॉग्निजिबल ऑफेंस में अगर कोई चीटिंग का केस हुआ है, कोई डिफामेशन का केस हुआ है, कोई पब्लिक न्यूसेंस किसी ने किया है, कोई क्रिमिनल असॉल्ट किया है, वो सब नॉन कॉग्निजिबल ऑफेंस में आता है. उसमें चार्जशीट प्रिपेयर की जाती है, ठीक है, और कोई प्रोसीजर होता है वो चार्जशीट प्रिपेयर करने का. फैक्ट्स ऑफ द केस लिखे जाते हैं, फिर वो कोर्ट के सामने पेश किए जाते हैं, फिर वो जो कोर्ट की जजमेंट लागू होती है. आपने कोई केस देखा है आप लोगों ने जिसमें, अभी तो हम देखेंगे वो बिल्किस बानो वाला, वो स्टेप बाय स्टेप है ना आपका. आप अभी इसके, जब भी मेरा ये खत्म होगा आप स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हो ना वो मेरे को सबके साथ शेयर करने के लिए. आप टाइप करो ओम प्रकाश और ये वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, ये केस को खोलो. केस समझना पड़ेगा ना, बिना केस समझे, दो चार केस पढ़ोगे तभी समझोगे कि केस किया, केस बनता कैसे है, और बनता है तो फिर उसका किस तरह से क्रियान्वित किया जाता है, चार्जशीट क्या होती है. इनमें से कोई भी केस निकालो जो मैंने टाइप किया आपके चैट बॉक्स में देख रहे हो, फिर मैं कॉग्निजिबल और नॉन कॉग्निजिबल के फर्क और डिटेल में बताऊंगी. बोर तो नहीं हो रहे ना तुम लोग? नहीं मैम. 5 बजा है अभी, 1 घंटा हुआ है, 1 घंटे का भी है मेरे पास कार्यक्रम का टाइम. पुलिस का क्या रोल है कॉग्निजिबल और नॉन कॉग्निजिबल ऑफेंसेस में, इसलिए कॉग्निजिबल और नॉन कॉग्निजिबल ऑफेंस का फर्क में. कॉग्निजिबल ऑफेंसेस का हमने क्या बताया, पुलिस कैन अरेस्ट अ पर्सन विदाउट एन अरेस्ट वारंट, ठीक है, एंड दीज हैव बीन डिफाइंड अंडर सेक्शन 2C ऑफ द क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973. नॉन कॉग्निजिबल क्या ऑफेंस क्या है, ऑल दोज ऑफेंसेस फॉर विच पुलिस कैन अरेस्ट अ पर्सन ओनली इफ दे हैव अ वैलिड अरेस्ट वारंट. And such offences have been defined under Section 2(1) of the Criminal Procedure Code. दूसरा मेन फर्क क्या है cognizable और non-cognizable offence में, कि first information report can be recorded by the police in case cognizable offence is alleged to be committed. और non-cognizable offence में क्या बताते हैं, FIR is not allowed to be recorded by the police. तीसरा major difference क्या है, cognizable offenses are more serious in nature and affect larger section of society. Non-cognizable offenses are comparatively less serious in nature and no physical injury is inflicted upon the aggrieved person. Agla difference kya hai cognizable or non-cognizable offense mein? All cognizable offenses are either bailable or non-bailable. However, they are mostly non-bailable because the offenses are of a very serious nature. और नॉन कॉग्निजिबल ऑफेंसेस आर लेस सीरियस इन नेचर एंड नो फिजिकल इंजरी इज इन्फ्लिक्टेड बट दे आर मोस्टली बेलेबल इन नेचर बिकॉज दे आर नॉट ग्रेव और सीरियस. नेक्स्ट डिफरेंस है कि पुलिस कैन कंडक्ट एन इन्वेस्टिगेशन
विदाउट अप्रूवल फ्रॉम द कोर्ट इन द केस ऑफ अ कॉग्निजेबल ऑफेंस. लेकिन नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस में एंड इन्वेस्टिगेशन कांट बी इनिशिएटेड बाय द पुलिस इन नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस. इट इज ओनली आफ्टर द इवेल्युएशन ऑफ फैक्ट्स बाय द मैजिस्ट्रेट दैट दे आर परमिटेड टू कंडक्ट एन इन्वेस्टिगेशन. एग्जाम्पल्स ऑफ कॉग्निजेबल ऑफेंसेस क्या है? मर्डर, रेप, किडनेपिंग. नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस के एग्जाम्पल है चीटिंग, पब्लिक न्यूसेंस, ये है. अब आप बताओ पनिशमेंट क्या क्या है नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में, इसमें मैं बाद में आऊंगी. ये जो मैंने केस टाइप किया इनमें से कोई निकाला है आपने गूगल से? तभी ये स्लाइड की अहमियत पूरी होगी ना कि कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस क्या है, डिफरेंसिएशन क्या है, चार्ज कैसे फ्रेम किया जाता है. फ्रेमिंग ऑफ चार्ज पे आना है मुझे इसके बाद. हाउ इज अ चार्ज फ्रेम्ड अंडर विच सेक्शन ऑफ द क्रिमिनल प्रोसीजर कोड आर द चार्जेस. और बिल्कस, बिल्कस का केस और ये जो मैंने चैट में लिखा है, ये दोनों आप बताइए कौन पढ़ के बताने वाला है ताकि हम चर्चा कर सके इसके ऊपर. कौन बता रहा है हमें? कोई नहीं. नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस की बात जब हम कर रहे थे तो पनिशमेंट क्या है? नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस आर अमाउंट ऑफ पनिशमेंट इज लेस सिवियर. ठीक है, सो दीज ऑफेंसेस आर बेलेबल, जो बताया था मैंने अभी. और जो पनिशमेंट है ना नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस की, वो फर्स्ट शेड्यूल ऑफ आईपीसी में दिया जाता है. फर्स्ट शेड्यूल क्या क्या है? फर्स्ट शेड्यूल ऑफेंसेस आर क्लासिफाइड. फर्स्ट शेड्यूल टाइप करो क्या होता है. इंडियन पीनल कोड के अंतर्गत वो शेड्यूल बनाया है जिसमें किस चीज की क्या सजा दी जाएगी वो बताई गई है. सुन रहे हो आप लोग ना? यस मैम. हाँ, तो ऐसे हम ये नहीं कह सकते ये तो वकालत की बातें हैं, इससे हमारा कोई काम नहीं है, हम तो वकील नहीं है. ये बात कल परसों भी मैंने बताई थी, याद है, कि अगर हमें दूसरे प्रोफेशनल के बारे में समझना है तो वी नीड टू रिमेन इंटरेस्टेड इन द टेक्निकलिटी ऑफ वॉट एवर इज बींग टॉट टू अस अंडर अ पर्टिकुलर टॉपिक. हम ये नहीं कह सकते हमको क्या काम है सेक्शन 30, हमें थोड़ी वकालत करनी है जाके. अभी मैं चैट में लिख रही हूँ, आप देख रहे हो चैट में मैं क्या डेटा डाल रही हूँ आप लोगों के लिए. Yes, ma'am. उसको पढ़िए. As stated in section 417 of the IPC, हाँ, cheating is a punishable offence that might lead to imprisonment for a period of extending to a maximum of 1 year or a fine or both. Under section 352 of IPC, the punishment of for assault has been given as imprisonment which might extend to 3 months, a fine of 300 rupees or both. Under section 500 of the IPC, punishment for defamation is imprisonment that may extend to a period of 2 years, a fine or both. क्या समझ आ रहा है सब में से? किसी को कुछ समझ आ रहा है? ये मैम छोटा छोटा पनिशमेंट है. छोटा छोटा है तो छोटे छोटे के ऊपर गौर करना है कि नहीं करना है? करनी है मैम, तो ऑफेंस तो ऑफेंस होता है. हाँ, तो दूसरों से भी पूछ रही हूँ. आई एम हैप्पी दैट यू आर पार्टिसिपेटिंग प्रोएक्टिवली, बट आई एम आस्किंग अदर्स आल्सो. पूजा, आप बाकी पढ़ो और समझाओ हम सबको कि क्या समझ आ रहा है इस सबसे. नहीं तो हम बोलेंगे कॉग्निजिबल ऑफेंस है, नॉन कॉग्निजिबल, पता नहीं क्या था वो कॉग्निजिबल. ऐसा नहीं होना चाहिए. यही टाइम है समझने का वो क्या है. हमारे पास अभी 1 घंटा है, हमें ये सब चीजों की तह तक जाना है. तह तक समझते हो मेरी भाषा? समझते हो आप लोग तह तक मतलब क्या? जड़ तक, लास्ट तक जाना है. जड़ तक, करेक्ट करेक्ट. थोड़ा थोड़ा मेरा बीच में पंजाबी, थोड़ा थोड़ा मुंबई, सब मिक्स हो गया है. हाँ बताइए, दूसरे लोग भी बता सकते हैं. और देखो पॉइंट्स कौन से रह गए हैं जो आपने पढ़ के नहीं सुनाए हैं एक दूसरे को. जो समझ नहीं आ रहा उसको आप, आपको पता है ना गूगल ट्रांसलेटर कैसे यूज करते हैं कि नहीं पता है?
ये जो मैंने लिखा है उसको गूगल ट्रांसलेटर हिंदी या उड़िया में पढ़ के समझ के बताओ, कर सकते हो? ये जो रिपोर्ट बनती है, इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट बनती है, आपको क्या लगता है वो एक दिन में आधे घंटे में बन जाती है इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट? क्या क्या नहीं मैम, इसके ऊपर पूरा स्टडी किया होगा, रिसर्च किया होगा मैम, ऐसे रिपोर्ट तो नहीं बन पाएगा एक दिन में। तो लास्ट 3 पॉइंट्स भी पढ़ो, क्योंकि सब लोग चले गए, 10 जने हैं लेकिन कोई बोल नहीं रहा है कुछ भी, एक्टिव हैं सब। लास्ट 3 पॉइंट्स क्या लिखे हैं मैंने चैट में? प्रोसीजर टू बी फॉलोड इन द केस ऑफ नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस इज वेरी क्यूम्बरसम एंड कंसिस्ट ऑफ लार्ज नंबर ऑफ फॉर्मेलिटीज। दिस माइट लीड टू डिलेज इन डिसीजन मेकिंग एंड कुड गो अगेंस्ट द इंटरेस्ट ऑफ द अफेक्टेड पर्सन। द एक्सेसिव रेस्पॉन्सिबिलिटीज इम्पोज ऑन ऑल मजिस्ट्रेट्स कुड लीड इंक्रीज देयर बर्डन व्हिच वुड इवेंचुअली इम्पैक्ट द स्पीड ऑफ केस डिस्पोजल। द प्रोसेस वुड बी एक्सट्रीमली स्लो बिकॉज ऑफ द न्यूमरस ड्यूटीज बींग असाइन टू द मजिस्ट्रेट्स। थर्ड में है मैम, देयर माइट बी सेवरल डिलेज इन द प्रिपरेशन ऑफ इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स बाय द पुलिस। दिस माइट फर्दर लीड टू डिलेज इन द डिस्पोजल ऑफ केसेस इन ऑर्डर टू प्रोवाइड फेयर जस्टिस टू द अग्रेव्ड पर्सन हु इज नॉट एट फॉल्ट इन दिस सिचुएशन। द कोर्ट वुड नीड टू वेट एंड इवेंचुअली एडमिट द रिपोर्ट्स इन ऑर्डर टू प्रोसीड विद द केस। हाँ, अब ये कौन समझाएगा क्या लिखा है? कुछ समझ आया? ये 5-6 पॉइंट्स जो बताए गए हैं, इनमें से क्या समझ आया? कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस का स्टोरी क्या है, चर्चा क्या है, मुद्दा क्या है, पहलू क्या है, हो क्या रहा है? ये स्लाइड में मैंने लिखा है, इसलिए पर्टिनेंट क्वेश्चंस और उसकी चर्चा की है अभी, और आपसे चर्चा कर रही हूं, नहीं तो फिर स्किप करूंगी, क्योंकि फिर मैं भी थक जाती हूं, आप लोग इंटरेस्ट नहीं लेते। तो मैजिस्ट्रेट कौन है, ऑफेंस क्या है, अभी वो एंगल मेरे को समझना है आप लोगों से अगले आधे घंटे में। तब तो ये चार्ज कैसे फ्रेम होगा, तब तो बोलने का फायदा है ना, नहीं तो ये चार्ज को फ्रेम करके क्या करूंगी मैं, जब ये नहीं समझ आ रहा। आप में से कौन बता सकता है मैजिस्ट्रेट कौन है, ऑफेंडर कौन है? बिल्किस बानो केस निकाला है, और वो दो केसेस जो मैंने इसमें लिखे हैं चैट में, किसी ने निकाले हैं? जाबा यस मैम। ये देखो, बिल्किस बानो केस अभी बताएंगे ये प्रशांत, तो मुझे पार्टिसिपेशन चाहिए आप लोगों का इस केस में, इस केस को डिस्कस करने में। मैम हाँ, बिल्किस बानू की केस तो पूजा मैम बताना था ना, मेरे को तो नाम्बी पूजा नारायण की केस पूजा बताना था कल, जो हाँ, आपको तो वो गया बताना, जो भी पूजा बता रहा था। बताओ। हाँ पूजा बताओ, उसको लिंक दे दो तो वो खोल के पढ़ के सबसे शेयर करेगी। आप लोग क्लासमेट्स हो तो आप लोग रुचि बनाए रखना चाहिए एक दूसरे के साथ। मैम मैं लिंक शेयर किया हूँ, इसके नीचे नीचे जाएंगे तो पूरा डिटेल्स ऑफ द केस है उसमें। हाँ वो अच्छा किया है, सबको मिला है लिंक चैट में। हाँ मैम। हाँ थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे, थोड़ा थोड़ा चर्चा करेंगे, ऐसा करेंगे, और फिर आपकी समझ बनानी है चर्चा करके। आप क्लिक करो लिंक को और देखो क्या पढ़ता है, क्या बताते हैं, आप पढ़ो एक एक तीन तीन लाइन, ज्यादा नहीं है लेकिन चर्चा ज्यादा करना पड़ेगा। हाँ मैं अभी बताओ, पढ़ो। पढ़ती हूँ। वेरी गुड, वेरी हैप्पी। बिल्किस बानो केस लीव अपडेट कॉलिंग इट एन अब
आप ब्रिज ऑफ पावर सुप्रीम कोर्ट ऑन मंडे क्वेश्चन द गुजरात गवर्नमेंट डिसीजन टू ग्रांट रिमिजन टू 11 कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंट हु गैंग रिपेड बिल्कुल वन एंड किल्ड 14 of her family members during the 2002 communal roasted and directed them to surrender before the jail authority in 2 weeks. 1.5 years after they were granted liberty by the state. Holding the PIL, challenging the remission as minable a bench of justice BV Nagar and Ujla Bhuya said the Gujarat government was not the appropriate government to pass the remission order stay with toll for leave update. और कौन पढ़ के मुझे बता तो थोड़ा थोड़ा नहीं पढ़ा है। हाँ हाँ मैं इसलिए सबकी हेल्प ले रही हूँ, मैं हेल्प लूंगी सबकी, सब एक दूसरे की हेल्प लेंगे, दैट इज व्हाई वी आर टुगेदर इन इट ना। अकेले सब समझना होता तो हमारी क्लास क्यों लगती है? और फिर हम ये चर्चा क्यों नहीं, करते मैम मुझे और तो थोड़ा थोड़ा पढ़ने भी नहीं आया। हाँ तो अभी बाकी लोग हैं ना, जगदीश मोहंता है, जैस्मिन है, वो पढ़ के सुनाएंगे। बताओ, मैं एक मिनट लाइट ऑन करके आ रही हूँ, बोलो। जगदीश आर यू आर देयर? प्रशांता इज देयर? दिस वन इज देयर? जैस्मिन इज देयर? यस मैम। बोलो ना, वो लिंक से पढ़ना है, अपनी मर्जी से नहीं बताना है, थोड़ा एक दूसरे की हेल्प करो, फिर ही तो पीआईएल क्या होता है उस पे आ पाएंगे, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन पे आना है। हाँ बोलो। ये पढ़ना है ये सब्जेक्ट SW32 के, नहीं पढ़ना है? बोलो क्या मैम, पूरा रीड करना है अगेन? yes, क्या पूरा रीड करना है, फिर मेरा चैट में पढ़ना है PIL क्या है, फिर उस पे चर्चा करना है। ओके बिल्केस बानू केस लाइफ अपडेट कॉलिंग इट इज एब्यूज ऑफ पावर। ये तो समझ में नहीं आया एब्यूज ऑफ पावर क्या होता है। ठीक है। सुप्रीम कोर्ट मंडे क्रस द गुजरात गवर्नमेंट डिसीजन इन ग्रांट रिमिशन ऑफ 11 कन्विक्ट गैंग रेप बिल्किस बानो एंड किल्ड 14 ऑफ हर फैमिली मेंबर ड्यूरिंग द 2002 कम्युनल राइट रियट एंड डायरेक्टेड देम टू सरेंडर बिफोर द जेल अथॉरिटी इन 2 वीक्स 1.5 ईयर आफ्टर दे आर ग्रांटेड liability by the state. Holding the IPL challenging the remission and maintainable a bench of justice BV Nagar Thana, the Ujala Bhuya said the Gujarat government was not a approach government to pass the remission order stay with the TOI for life update. ये भी समझ में नहीं आया TOI क्या होता है। DOI क्या है? टाइम्स ऑफ इंडिया। टाइम्स ऑफ इंडिया, ओके थैंक यू मैम। कोई नहीं। हाँ आगे क्या बोल रहा है? उसके बाद और स्क्रॉल करना है, देन यहाँ स्क्रॉल करो। स्क्रॉल करो, उसके लिए टाइम है, करो। गुजरात डिसीजन टू रेमिशन ऑफ बिल्किस कन्विक्ट डिफॉल्ट लॉ ऑन फोर्थ काउंट सुप्रीम कोर्ट, ये वाला पढ़े मैम?
मैम इसमें बिल्किस बानो केस वर्डिक्ट अगर आप नीचे जाएंगे क्रोनोलॉजी ऑफ इवेंट्स दिया हुआ है ये पढ़ेंगे तो फिर क्लियर हो जाएंगे आप। क्रोनोलॉजी ऑफ इवेंट्स शुरू करो ना पढ़ना, पढ़ो क्रोनोलॉजी। कहाँ है क्रोनोलॉजी, कहाँ पर है? थोड़ा और नीचे जाइए मैम, और नीचे स्क्रॉल करिए। हाइलाइट्स ऑफ एससी जजमेंट इन बिल्किस बानो केस, नहीं ये हाइलाइट्स वाला। जैसे नीचे नीचे जाएंगे ना ये बिल्किस बानो केस वर्डिक्ट क्रोनोलॉजी ऑफ इवेंट्स मार्च 3, 2002 में केस शुरू हुआ था, ए वायलेंट मॉब डिसेंडेड अपॉन द फैमिली ऑफ 21 ईयर ओल्ड। उसके बाद सारे सारे दिया हुआ है 2002 से लेके 8 जनवरी 2024 तक इवेंट्स दिया हुआ है, क्या हुआ था क्या हुआ था ये वाला। आप पढ़िए, आपको मिल गया तो पढ़िए, कोई बात नहीं। मैं तो नहीं नहीं देख पा रही हूँ, आपको मिल गया तो पढ़िए। मैडम ये जो एक जो इसमें जो कोर्ट लॉयर है ना, एक लेडी मैम है जो कोर्ट लॉयर, वहां तक आप आ गए स्क्रॉल करके? कोर्ट लॉयर बिल्किस बानो केस अपडेट एडवोकेट बिंद्रा, प्रियंका बड्रा ने एक उसमें ट्वीट किया है हिंदी में, प्रियंका गांधी, प्रियंका गांधी क्या है ना। हाँ हाँ स्क्रॉल करिए, प्रियंका गांधी जो कमेंट किए हैं। हाँ उसके नीचे देखिए एक फोटो है, एक मैडम का फोटो है। हाँ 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 ठीक, उसके और नीचे थोड़ा सा नीचे आइए, लिखा हुआ मोदी गवर्नमेंट टू अपोलोगाइज लिखा हुआ है। हाँ उसके थोड़ा सा नीचे आइए, लिखा हुआ है देखिए भेल ओवर बीजेपी एंटी वुमेन, बस उससे नीचे, उसके नीचे देखिए बिल्किस बानो केस वर्डिक्ट क्रोनोलॉजी ऑफ इवेंट्स पूरा का पूरा वही। हाँ हाँ जी मिल गया, जी जी ओके ओके थैंक यू। हाँ मिल गया। मार्च 3, 2002 ए वायलेंट मॉब मॉब डिसेंडेड अपॉन द फैमिली ऑफ 21 ईयर ओल्ड बिल्किस बानो रांधिकपुर विलेज नियर अहमदाबाद। द वुमेन वॉज गैंग रेप व्हाइल 7 मेंबर ऑफ हर फैमिली वर मर्डर्ड, मतलब 7 लोग मर गए फैमिली के। दिसंबर 2003 सेक्शन डायरेक्ट एसबी सीबीआई इंक्वायरी इनटू बिल्किस बानोस केस, इसके ऊपर 2003 में सीबीआई इंक्वायरी हुई मैम। मैम देन जनवरी 2008 में स्पेशल कोर्ट कन्विक्ट 11 मैन एंड सेंटेंस देम टू लाइफ, मतलब 11 लोग कहाँ आ गए फिर मैम ये वाला में? बाकी लोग तुम्हारी मदद करेंगे, अभी मैं नहीं बोलूंगी, नहीं तो सब सब मैम ये जो 11 लोग हैं ना इनको उस उनका फैमिली को जो देखिए 2008 में जो लिखा है ये इतने लोगों के ऊपर चार सीट था जिनको उन्होंने माना कि ये दोषी है। फिर क्या हुआ, फिर उनको लाइफ इम्प्रिजनमेंट मिला है मैम कि इनका बानू गैंगरेप ऑफ बिल्किस बानू एंड मर्डरिंग उनका फैमिली का 7 मेंबर को मर्डर करने के लिए इनको 11 मेंबर्स को लाइफ और प्रिजनमेंट मिला, लाइफ प्रिजनमेंट, प्रिजनमेंट मिला लाइफ ओके जी मैम करेक्ट ओके। मर्डरिंग 7 ऑफ फैमिली मेंबर। दिसंबर 2016 बॉम्बे हाई कोर्ट रिजर्व जजमेंट ऑन अपील फील्ड बाय 11 प्रिजनर्स हु हैड बीन सेंटेंस्ड टू लाइफ इम्प्रिजनमेंट। मई 2017 बॉम्बे Bombay High Court upheld life sentence of the 11 convicts. मतलब पहले हाई कोर्ट ने रिजर्व जजमेंट को 2016 में बॉम्बे हाई कोर्ट में रिजर्व किया है जजमेंट को, जे ये 11 लोग को लाइफ जजमेंट जो हुआ है वो जजमेंट को रिजर्व किया है। फिर मई 2017 में बॉम्बे हाई कोर्ट अपहोल्ड लाइफ सेंटेंस ऑफ द 11 convict, इनको लाइफ लाइफ सेंटेंस मतलब डेथ सेंटेंस, या मैं गलत बोल रही हूँ? नहीं नहीं जिंदगी भर जेल में रहेंगे लाइफ भर। हाँ मतलब लाइफ टाइम प्रिजनमेंट। हाँ जी हाँ मैडम हाँ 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 तो 11 लोगों को लाइफ टाइम प्रिजनमेंट का पनिशमेंट बॉम्बे हाई कोर्ट ने सुनाया है मई 2017 में। Then April 23, 2019, SC asked the Gujarat government to pay compensation of rupees 50 lakh to
मिल्केस बानुस फैमिली मेंबर, आई थिंक फैमिली मेंबर को ही पैसा मिलेगा ना हाँ मैम। हाँ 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 ठीक पढ़ो मैम, ना, यहाँ गलत मैं होगा वो तो मैं पहले टोक दूंगी, नहीं तो बाकी लोग जो 10 जने सुन रहे हैं उनका भी फर्ज है, नहीं तो वो क्या सीख रहे हैं, एक केस को हम डिस्कस कर रहे हैं। हाँ घबराओ मत, ये सेफ मैं केस है, छाती यहाँ कुछ मैं गलत होने का थर्टीन संभावना नहीं है। हाँ मैं 13 2020 मैम, एससी मतलब क्या, सेक्शन सेशन सुप्रीम कोर्ट है सुप्रीम क्या, कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट। करेक्ट। मैं 13 2022 सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट गुजरात गवर्नमेंट टू कंसिडर द प्ली प्लेज ऑफ कन्विक्ट फॉर प्री मेच्योर रिलीज इन टर्म ऑफ इट्स पॉलिसी ऑफ जुलाई 9, 1992। मतलब इसमें हुआ क्या, गुजरात गवर्नमेंट ने क्या कंसिडर किए प्री मेच्योर रिलीज, मतलब कि इनको रिलीज करने के लिए जेल से। करेक्ट। देन अगस्त 15 2022 एज पार्ट ऑफ द गुजरात गवर्नमेंट रेमिशन पॉलिसी 11 कन्विक्ट्स आर रिलीज फ्रॉम गोधरा सब जेल। अगस्त 25 2022 सुप्रीम कोर्ट इश्यू नोटिस टू द सेंटर एंड गुजरात गवर्नमेंट टू PIL जॉइंटली बाय द फॉर्मर CPI मेंबर सुभाषिनी ऑल जर्नलिस्ट रिवेल्ट लालू एंड प्रोफेसर रूपरेखा बर्मन एग्नेस द प्रीमेच्योर रिलीज ऑफ द कन्विक्ट। अब PIL क्या होता है वो चैट में पढ़ो, इधर पॉज दो, पॉज दो, पॉज दो, 2 मिनट का चैट में देखो PIL क्या होता है। कल भी मैंने पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन की बात पब्लिक उठाई, इंटरेस्ट लिटिगेशन, पढ़ो पब्लिक चैट में। PIL, हाँ ओके समझ आना चाहिए ना सोशल वर्कर को, ये तो पता होना चाहिए PIL है क्या। हाँ हाँ। SPI मैम, SPI CPI, नहीं, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। CPI फील्ड बाय द फॉर्मर CPI MP, ये एक फेक पॉलिटिकल पार्टी है, पॉलिटिकल CPI पार्टी है, पॉलिटिकल करेक्ट। पार्टी ऑफ MP, कम्युनिस्ट मतलब पार्टी की ऑफ इंडिया, पॉलिटिकल करेक्ट। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया जी। ओके ओके नवंबर 30 2022 बिल्केश बानो मूव SC सुप्रीम कोर्ट चैलेंजिंग द गुजरात गवर्नमेंट डिसीजन टू ग्रांट रेमेंशन ऑफ 11 कन्विक्ट सेइंग देयर प्रीमेच्योर रिलीज हर सेकंड द सन कॉन्शियस ऑफ सोसाइटी। मतलब इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किए अगेंस्ट द गुजरात, मतलब गुजरात गवर्नमेंट का जो केस था उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट में फाइल किए, जे वो करेक्ट। 11 जो 11 लोग हैं उनको जल्दी, मतलब प्री मेच्योर रिलीज मत कीजिए। ठीक है आगे। देन दिसंबर 17 2022 सुप्रीम कोर्ट डिसमिस बिल्केस बानो सी सेकिंग ए रिव्यू ऑफ इट्स मई 13 वर्डिक्ट इन व्हिच इट हैड सेड द स्टेट ऑफ गुजरात वाज द अप्रोच एप्रोप्रिएट गवर्नमेंट। ये क्या हो गया, एप्रोप्रिएट गवर्नमेंट मतलब क्या हो गया, एक मतलब लैंग्वेज एक क्लॉज है, कॉम्पिटेंट टू एग्जामिन द एप्लीकेशन ऑफ द प्रीमेच्योर रिलीज फील्ड फील्ड बाय द कॉन्फ्लिक्ट इन द गैंगरेप एंड मर्डर केस। मतलब गुजरात गवर्नमेंट कुछ ये बैठा है क्या, मतलब ये अपने असेंबली में ये बात हो, मुझे वही लग रहा है। मई ट्वेंटी इसमें मैम जो बोली बोली मैम इसमें ना गुजरात गवर्नमेंट का जो पहले केस इसमें लिखा हुआ ना कि आप जो पॉलिसी है 9 जुलाई 1992, जैसे आपने पढ़े थे ना मई 13 2022 का था कि सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट गुजरात गवर्नमेंट टू कंसीडर प्ले ऑफ द कॉन्विक्ट और प्रीमैच्योर रिलीज इन टर्म्स ऑफ इट्स पॉलिसी ऑफ 9 जुलाई 1992, उसी की बात हो रहा है, उस नाइनटी हिसाब से सुप्रीम कोर्ट बोल रहा है कि ये सही है। टू सही है। देन मई 27 2023 सुप्रीम कोर्ट नोटिस ए सेंटर गुजरात गवर्नमेंट एंड अदर ऑन ए PIL फाइल बाय बिल्केश बानो। अगस्त 7 2023 सुप्रीम कोर्ट स्टार्ट्स फाइनल हियरिंग ए पिटिशन चैलेंजिंग द गुजरात गवर्नमेंट्स डिसीजन ए ग्रांट रिमिशन रिमिशन अक्टूबर अक्टूबर 12 2023
2023 सुप्रीम कोर्ट रिवर्स रिवर्सेस इट्स वर्डिक्ट आफ्टर एन 11th डे हियरिंग ऑन द पिटिशन इंक्लूडिंग द नॉन फिल्ड बाय मिल्केश बानो. मतलब जो केस के ऊपर इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने रिवाइज किया है जो पिटिशन वो दाखिल किए थे मिल्केश बानो केस का. January 8, 2024 सुप्रीम कोर्ट क्रशेस रेमिंसन टू 11th कॉन्फ्लिक्ट सेइंग द ऑर्डर वाज स्टीरियोपेड क्या होता है एंड पास विदाउट एप्लीकेशन ऑफ माइंड सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट टू सरेंडर टू जेल अथॉरिटी विद इन 2 वीक. 2 हफ्ते के अंदर उनको सरेंडर करना. तो स्टेरियोटाइप क्या होता है मैम? स्टीरियोटाइप होता है कि कैसे समझाऊं स्टीरियोटाइप क्या होता है. बेसिकली उसने रिवर्स किया अपना जजमेंट. स्टीरियोटाइप मतलब होता है चीज को ओवर सिंप्लीफाई करना. कोई चीज किसी ढांचे में है उसको उसको स्टीरियोटाइप बोलते हैं. जैसे हम बोलते हैं कि आदमी एज इट इज कुछ रहेगा उसको स्टीरियोटाइप बोलते हैं. मतलब पैटर्न ऑफ टाइप ऑफ पैटर्न. करेक्ट. वेरी गुड. ओके आगे समझ में. और नीचे है क्या? बस नहीं तो है. अब आप प्रशांत पढ़ के सुनाओ पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन चैट में क्या लिखा है और पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन कब फाइल होता है, क्यों फाइल होता है कि नहीं होता है, बताओ. मैम पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन इंप्लाइज लिटिगेशन फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ पब्लिक इंटरेस्ट्स. दिस इज एन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इन लॉ एंड पॉलिटी and is often seen in the news. ये मतलब जानता है कि स्वार्थ के लिए साधारण लोगों की स्वार्थ के लिए कुछ विषय में जो कुछ उल्टा है उसी के ऊपर कोई फाइल कर सकता है. मैं और क्या बता कुछ अगर गलत हुआ. पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन मींस लिटिगेशन फाइल्ड इन ए कोर्ट ऑफ लॉ फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ पब्लिक इंटरेस्ट. एनी मैटर वेयर द इंटरेस्ट ऑफ द पब्लिक एट लार्ज इज अफेक्टेड एंड कैन बी redressed by filing a public interest litigation in a court of law such as pollution, terrorism, road safety, construction hazards, etc. किसी भी मुद्दे को लेकर अगर हमें कुछ public interest को if we think that public interest is not being protected or public interest is being harassed तो हम public interest litigation file कर सकते हैं. अब वो public interest litigation का term कहाँ से आया ये भी पढ़ो. नीचे पढ़ो. The expression public interest litigation has been borrowed from American jurisprudence, where it was designed to provide legal representation to previously unrepresented groups like the poor, racial minorities, unorganized consumers, citizens who were passionate about environmental issues, etc. ये हम अमेरिका से लिए हैं मैम. अमेरिकन जो जुडिशियल सिस्टम से. करेक्ट. और क्या हुआ है? Some of the matters which are entertained under public interest litigation are neglected children, bonded labor matters, atrocities on women, non-payment of minimum wages to workers, exploitation of casual workers, food adulteration, environmental pollution, and disturbance of ecological balance, maintenance of heritage and culture, etc. ये सारे yes. मैटर पे हम फाइल कर सकते हैं. राइट. एनी इंडियन सिटीजन और ऑर्गेनाइजेशन कैन मूव द कोर्ट फॉर अ पब्लिक इंटरेस्ट ऑब्लिक कॉज बाय फाइलिंग अ पिटीशन इन द सुप्रीम कोर्ट अंडर आर्टिकल 32 और हाई कोर्ट में अगर करेंगे तो अंडर आर्टिकल 226. करेक्ट. द कोर्ट कैन ट्रीट अ लेटर एज अ रिट पिटीशन एंड टेक एक्शन ऑन इट. The court has to be satisfied that the writ petition complies with the following. The letter is addressed by aggrieved person or a public spirited individual
और ए सोशल एक्शन ग्रुप फॉर द एनफोर्समेंट ऑफ लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स टू एनी पर्सन हु अपन पॉवर्टी और डिसेबिलिटी आर नॉट एबल टू अप्रोच द कोर्ट फॉर रिड्रेस. द कोर्ट कैन ऑल्सो टेक एक्शन बेस्ड ऑन न्यूज पेपर रिपोर्ट इफ इट इज सेटिस्फाइड विद द केस. आप बताओ पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन कहीं फाइल हुआ है, आपने देखा है, आप में से किसी ने कुछ देखा है? जैसे मैम दिल्ली में जैसे विंटर में पूरा धुआं हो जाता है. यस फॉग नहीं स्मोक मिलके स्मोक हो जाता है, तो उसके बारे में बहुत बार होता है कि कंस्ट्रक्शन बंद कर दिया जाए. यस पीएल फाइल होता है मैम जी. अब आप लोगों ने कभी और किसी ने कभी ध्यान दिया है कोई पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के बारे में पढ़ा है इससे पहले? किसी ने कुछ नहीं पढ़ा, कुछ नहीं बता रहा है. बाकी क्लास में आप लोग पार्टिसिपेट करते हो कि नहीं करते हो ये बताओ पहले से, कि चुपचाप सुनते रहते हो जो भी हो रहा है, ठीक हो रहा है गलत हो रहा है हमें नहीं पता, जिसको पढ़ाना है पढ़ाओ, जिसको समझना है समझो, ऐसा करके चल रहे हो? हंस कौन हंस रहा है देखो. मैं हंस रही हूँ मैम, ऐसे ही कर रहे थे पहले. वही मैं पूछ रही हूँ ऐसा क्यों कर रहे थे, मेरा सवाल ये है, मेरा यही सवाल है. इंटरेस्ट नहीं आ रहा आप लोगों को? नहीं इंटरेस्ट तो आ रहा है पर थोड़ा कठिन हो रहा था इसलिए अभी. तो ये गूगल बाबा को लो ना मदद, अभी अब मैंने लिखा है उसको. आपको पता है ट्रांसलेटर कैसे यूज करते हैं, गूगल ट्रांसलेटर कैसे यूज करते हैं? ये जो पैराग्राफ मैंने लिखा है वो सिर्फ आपको कॉपी करना है और गूगल ट्रांसलेटर ऑनलाइन जाओ लिखो, गूगल ट्रांसलेटर इंग्लिश टू गुजराती, इंग्लिश टू उड़िया, इंग्लिश टू हिंदी बताता है वो, इसको पेस्ट करने का और वो ट्रांसलेट करके देता है आपको समझाने के लिए. चोरी नहीं है. आप गूगल खोलेंगे राइट साइड में लिखा होगा जीमेल इमेजेस, उसके आगे नौ डॉट डॉट होगा, उसको अगर क्लिक करेंगे ना नीचे आएंगे थोड़ा सा, इसमें लिखा होगा ट्रांसलेट, उसको खोल देंगे तो सीधा पेस्ट कर देंगे आ जाएगा जिस भाषा में चाहते हैं. इस भाषा में मैं चाह रही हूँ कि आप करो लेकिन आप लोग नहीं कर रहे हो. आपको स्क्रीन शेयर का अपॉर्चुनिटी है तो आप स्क्रीन, नहीं तो चैट में लिखो या स्क्रीन शेयर करके दिखाओ ताकि सब लोग उसका फायदा उठा सके और जो अंग्रेजी कठिन लग रही है उसको हिंदी या उड़िया में ट्रांसलेट करके हम पढ़ सके. ये गलत बता रही हूं मैं? नहीं मैम सही है. सही है. पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन को समझना बहुत आवश्यक है. एक मिनट होल्ड करो, पता नहीं कौन टाइम पे टाइम में फोन कर रहा है, एक मिनट रुक के जा रहा. हेलो हेलो यस आ जयती. हाँ वही करेक्ट. Which form? Flight. I will. I am just finishing one class. After half an hour, I will send you in email or on this number. Should I send? That's excellent. Mumbai. हेलो वापस आ गए. हेलो यस मैम. हाँ नहीं मेरा कॉल को यहाँ है ना डिसकनेक्ट हो गया था. yes, तो आप मुझे बताओ
डेढ़ घंटे से जो हम बातें कर रहे हैं उसमें से किसको क्या समझ आया, फीडबैक दो मुझे। दो दिन और डेढ़ घंटा, मतलब थर्ड डे खत्म होने वाला है, मुझे फीडबैक नहीं मिलेगा तो मुझे क्या समझ आएगा कि किसको क्या समझ आया। मैम, जो मुझे समझ में आया, जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, इसका क्या रोल है? जैसे स्टार्टिंग फ्रॉम पुलिस, रोल ऑफ पुलिस की, कौन सा केस में पुलिस का रोल क्या है, और इस जो केसेस में सोशल वर्कर पुलिस के साथ कैसे लाइज कर सकता है, टाइप कर सकता है कि करेक्ट। जल्दी केस का डिस्पोजल के लिए। दूसरा है मैम, जुडिशियल टर्म्स और जुडिशियरी सिस्टम कैसे चलता है, उसमें जैसे कुछ टर्म्स है जैसे PIL है, तो इनका मतलब क्या है और ये किस किस विषय में फाइल किया जा सकता है। उसके बाद मैम, कुछ स्पेशल जो केसेस है, उस केसेस को अगर हम स्टडी करेंगे, इसमें पता चलेगा कि आप जैसे ऑफेंसेस हो रहा है वो कॉग्निजेबल था या नॉन कॉग्निजेबल था, केसेस क्यों लेट हुआ, क्या हुआ। ये जो आपने कुछ स्पेशल दिए थे, ओम प्रकाश एंड वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया 2011 का केस था, डॉक्टर कमल किशोर का केस था वर्सेस दिल्ली के अगेंस्ट में 2008 में, ये सारे केसेस जब स्टडी कर लेंगे, या तो बिल्किस बानो का जो लेटेस्ट वर्डिक्ट आया है, ये केस स्टडी करने पे पता चल जाएगा कि केस था क्या, उसमें कैसे प्रोसीजर क्या क्या फॉलो किया गया, लेट क्यों हुआ, उसमें कौन सा जजमेंट कब दिया गया था, और उसमें एज ए सोशल वर्कर हमारा रोल क्या है अगर हम खुद को इन्वॉल्व करेंगे तो। हाँ, तो खुद को इन्वॉल्व करेंगे तो हाँ, कैसे पता चलेगा क्या क्या रोल है वो तो बताओ। सोशल वर्कर का रोल तो बताओ, अभी तक क्या समझ आया, क्या रोल है ये बताओ, तुम्हारा क्या रोल है, कोई रोल है कि नहीं है, रोल में आपको कठिनाई लग रही है क्या जो समझाया गया है वो तो बताओ अभी तक। आ रहा है आवाज ना? नहीं आ रहा है आवाज? आ रहे हैं हाँ मैम। मैम, आवाज आ रही है। हाँ, तो सोच रहे हो या घबरा गए हो? पहले बताओ कि जो अभी तक आपको समझाया गया है, आपको लग रहा है कि सोशल वर्कर का कोई रोल है कि नहीं है, पहले तो ये बताओ। क्या यस मैम, रोल है। रोल है, चलो ये बताओ। जैसे कि एक फॉर एग्जाम्पल, एक दोषी है, मतलब अभी वो उसको उसको चल रहा है केस, दोषी साबित नहीं हुआ है वो, पर वो दोषी करके गया है जेल में, दोषी पर उसका केस चल रहा है, अभी केस उसका फाइनल नहीं हुआ है, तो सोशल वर्कर का रोल है, तो उसको क्या असुविधा अंदर हो रहा है अपना पक्ष रखने के लिए। पक्ष तो वो लॉयर के साथ ही रखेगा, पर उसको जो मतलब कनेक्शन का, वो एज ए सोशल वर्कर उन दोनों के बीच में कनेक्शन कर सकती है या कर सकता है, वही मुझे लग रहा है, मतलब वो हमारा रोल होगा वो सोशल रोल में, वर्कर। हाँ ठीक है, हाँ वो बोलिए। रोल में, वो रोल निभाने के लिए आपको किस तरह का प्रोफेशनल बनना है, ये मेरा सवाल है। नहीं, सोशल वर्कर को एज ए प्रोफेशनल लेना है और किसी के अंडर काम करना पड़ेगा, पहले किसके पहले अंदर? ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अंडर काम करना, एनजीओ के अंडर हो या गवर्नमेंट का जो भी, वो हमें सीखना पड़ेगा पहले, क्योंकि हमें, हम डायरेक्ट जाएंगे तो कोई हमें लेगा नहीं, कोई बताएगा नहीं, हम समझ भी नहीं पाएंगे ठीक से, क्योंकि दूसरों को क्या लग अभी रहा का है? मतलब अभी का हाँ एक्सपीरियंस है, किसी के अंडर हम काम करेंगे तो बहुत सीखेंगे, फिर उनको भी फेथ आएगा ना, मतलब वो हमें क्यों बताएगा अपनी बात। वही मैं पूछ रही हूं सबसे।
औरों से भी पूछ रही हूँ। क्योंकि वो फेथ एक बिल्ड होना चाहिए ना, फेथ बिल्ड होने के लिए हमें किसी के अंडर काम करेंगे, जो रिनाउन है तो उनके हिसाब से उसको फेथ आएगा, जी इन्होंने मैंने पास्ट में कुछ काम किया है वो काम के बेसिस पे उसको फेथ आएगा ना, मेरा ये करेंगे जाके। ऐसा नहीं हमने उसको आधा घंटा बता दिया अपना कहानी, फिर वो चुप होके चली गई, कुछ नहीं किया आगे जाके। ठीक है, अभी सुषमा की बात से किस किस लोगों को सहमति है और किस किस का दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू है कि हमें किसी के अंडर काम करना है या हमें टीम में काम करना है या हमें पहले समझ के रखना है, ये मुझे बताओ, बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फीडबैक फॉर डिस्कशन टुडे एंड टुमोरो। टुमोरो इज माई लास्ट क्लास, आई हैव 22 मोर स्लाइड्स फॉर टुमोरो विच इज इन दैट मैम, कैप्ट ऑन सबसे रूम। पहले कि हाँ हमें केस को पूरा स्टडी करना चाहिए जो मैम ने बोले, तो हाँ स्टडी करने के बाद हमें टीम वर्क चाहिए मैम। जैसे हमारा हम आ जाते हैं कि हम इसके अंडर में उसके अंडर में, तो हो सकता है ये सिस्टम जब आएगा कि हम अपने जो रिमार्क्स है क्या हमारा विचार है व्यक्त ना कर पाए, तो टीम वर्क जो होता है वो सही होता है, बट हमें उस केस के बारे में पूरा ज्ञान होना चाहिए। दूसरों को क्या लग रहा है? दूसरों को क्या लग रहा है कि टीम वर्क अभी जो आपको सिखाया जा रहा है उससे आपको समझ रहा है कि टीम वर्क कैसे होगा? और दूसरा मेरा सवाल है कि जो आप फील्ड वर्क कर रहे हो, आपके फील्ड वर्क में क्या पॉसिबिलिटी है जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम में या क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में या जो मैंने उदाहरण दिए उन सब में, कोई आपके फील्ड वर्क की पॉसिबिलिटी है इस तरह के जानकारी या हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस लेने की अभी या नेक्स्ट ईयर? आप मेरा सवाल समझ रहे हो? यस मैम, हमें हाँ मतलब जैसे हमारा नियर, जैसे मैं उड़ीसा के बरहमपुर में रहती हूँ, तो नियर करेक्ट, जो है उनसे हम कांटेक्ट में जाना पड़ेगा। जैसे एक को हमने ढूंढे हैं, वो हमें बुलाए हैं, आप आइए हम हेल्प करेंगे। कौन कौन ये बुलाए हैं वो कौन है? एक है वो डॉक्टर समजेना करके है कोर्ट में, वो अच्छा जैसे क्राइम इसमें शायद वो थोड़ा अभी क्लासेस है इसीलिए हम नहीं जा पा रहे, वो बुलाए हैं, आप पहले आप अपॉइंटमेंट लीजिए, आइए हम आपको हेल्प करेंगे। इन द सेंस वो ओके हेल्प करेंगे मतलब वो हमें जैसे परमिशन है अंदर जाके, अंदर क्या हो रहा है वो सब जानकारी के लिए। और जो जो पॉइंट्स मैंने दिए हैं कि तुम लोग पढ़ो, वो तुम कब पढ़ोगे? कल तो लास्ट डे है मेरा, ये नहीं जो मैम, मैंने हमने बताया है। वो वेरी हम भी नहीं नहीं विजय राघवन का हमने पढ़े वो केसेस, गुड, जो वेरी एक गुड, केस को हमने खुल के पढ़े, जो जो वेरी गैप गुड। मतलब एनजीओ का क्या काम होता है, एक गैप फिल करना होता है कोर्ट के मतलब कोर्ट के अंदर क्या होता है और बाहर के इनके साथ जो गैप रह जाता है। जैसे मजिस्ट्रेट को तो एक ही केस नहीं, जैसे आपने बताया मजिस्ट्रेट को एक केस नहीं होता है, एक ही को हैंडल नहीं करे, जैसे थोड़े टाइम नहीं मिला उनका, फिर उसको क्या लगता है अंदर जो जेल में है उनको लगता है अरे मेरा तो 10 मिनट का बोल के सर चले गए, पता नहीं आगे होगा या नहीं होगा। वो जो गैप को राइट फिल करने के लिए एनजीओ का मतलब होना जरूरी है। राइट। अभी एक पॉइंट और मुझे याद आया सुषमा के फीडबैक से, जो मैं अभी लिख रही हूं चैट में, कि डॉक्टर महुआ निगुड़कर का मैंने नाम बताया ना अभी आपको, वो मेरी कलीग थी टिस में और वो जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम के साथ काम करती है। एक ईपीजी पाठशाला में हम लोग सब लिखते थे लास्ट 5 इयर्स पहले। ईपीजी पाठशाला ईपीजी पर हाँ इज अ वेबसाइट, ओपन सोर्स है, आप एक्सेस कर सकते हो, कुछ पेमेंट नहीं करना होता है। मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के अंतर्गत पता नहीं 1000 वीडियोस और टेक्स्ट मटेरियल बनाए गए ऑन ईच टॉपिक ऑफ सोशियोलॉजी साइकोलॉजी, बहुत सारे सब्जेक्ट्स का। उसमें डॉक्टर महुआ निगुड़कर ने एक आर्टिकल लिखा है, सोशियो लीगल अप्रोच विद चिल्ड्रन इन कॉन्फ्लिक्ट विद लॉ। सोशल वो मैंने लिखा है उसके टाइप उसके डेस्कटॉप कह रही हूँ चैट में। तुम टाइप करोगे ना सोशियो लीगल अप्रोच विद चिल्ड्रन इन कॉन्फ्लिक्ट विद लॉ, तो उसमें भी जुवेनाइल जी जस्टिस सिस्टम के ऊपर उन्होंने बहुत अच्छे आर्टिकल्स लिखे हैं इस ईपीजी पाठशाला के अंतर्गत, जो बहुत सिंपल लैंग्वेज है। अगर आप मैम क्या उसको कभी, बताए हाँ सोशियो, वो ईपीजी पाठशाला के अंदर क्या बताए सोशियो?
वो लिखा है ना इसमें सोशल चैट में, लीगल अप्रोच, सोशल लीगल अप्रोच, ओके ओके विद चिल्ड्रेन इन मैम, कॉन्फ्लिक्ट। टेन टेन पेज का पीडीएफ फाइल है मैम। एक्सेलेंट है, बहुत बढ़िया है, सिंपल, इतना सुंदर लिखा है उसने। तो अगर आप ईपीजी पाठशाला में जाओगे ना, क्योंकि हमारे पास चार क्लासेस है, तो मुझे हिंट भी देना है, गाइड भी करना है, फैसिलिटेट भी करना है, आपको एनकरेज भी करना है कि आप और पढ़ो, अगर आप सच में इस फील्ड में, क्योंकि आजकल है ना मल्टीडिसिप्लिनरी अप्रोच की दौर आया है। मल्टीडिसिप्लिनरी अप्रोच का मतलब समझते हो? एक तो ये था कि हमने एज अ सोशल वर्क प्रोफेशन बहुत सारे प्रोफेशन से डिराइव किया, सोशियोलॉजी, कल भी मैंने बताया था, कल या परसों, याद है, सोशियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, साइकोलॉजी, इकोनॉमिक्स, सबसे डिराइव किया है। अब वो दौर आ गया है कि सभी प्रोफेशंस एक दूसरे पे निर्भर है। तो मल्टीडिसिप्लिनरी अप्रोच क्या होता है और इंटरडिसिप्लिनरी क्या अप्रोच होता है, ये पढ़ के कल आप आओ। और ये महुआ निगुड़कर का 10 पेज आर्टिकल तुम पढ़ के आओ, आप लोग, मैं डिस्कस करना चाहती हूँ कल ये आर्टिकल, इतना बढ़िया लिखा है उसने। आपको ये जस्टिस मशीनरी, जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम, एक एकदम झलक मिल जाएगी, आपका इंटरेस्ट जागरूक हो जाएगा, आपको क्लैरिटी आएगी, आपको चीजों की समझ आने लगेगी, आपका इंटरेस्ट मेंटेन रहेगा। एक है कि ठीक है, आप एक कोर्ट या जज या लॉयर के सॉरी साथ बैठ के या मिल के या चर्चा करके आप जानकारी प्राप्त करो। एक है कि जिसको मैं कहती हूँ रिव्यू ऑफ लिटरेचर, वो सिर्फ रिसर्च का हिस्सा नहीं है, रिव्यू ऑफ लिटरेचर हर सब्जेक्ट में हमें करना पड़ता है। जो ऑलरेडी अवेलेबल डॉक्यूमेंट्स हैं, जो ऑलरेडी अवेलेबल इंफॉर्मेशन है, जो ऑलरेडी अवेलेबल आर्टिकल्स हैं, जो ऑलरेडी अवेलेबल एक्सर्प्ट्स हैं, जो ऑलरेडी अवेलेबल डेटा है, उसको तो पढ़ेंगे ना। आप समझ पा रहे हो मेरी अप्रोच? तो मैं आपको इनकरेज कर रही हूँ, विजय राघवन, डॉक्टर आशा मुकुंदन का तो मैंने उतना नहीं पढ़ा, बट शी इज ऑल्सो इन दैट सेम फील्ड, बट महुआ निगुड़कर और विजय राघवन का तो मैंने, जैसे बोलते हैं ना, छाननी लेके, छान छान के उनको पर्सनली और प्रोफेशनली उनके काम को जाना है। इतना खूबसूरत काम किया है ना कि कोई भी इस फील्ड में तर जाएगा समझ के, पढ़ के। तो डोंट लूज दैट अपॉर्चुनिटी, ईपीजी पाठशाला टाइप करो, आपको वो ले जाएगा उस पे, साइट पे। कर पाओगे ये काम आप आज शाम को यस मैम, करेंगे। या कल सुबह, जैसे भी। सो मॉर्निंग टुमोरो आई विल फिनिश 22 स्लाइड्स आर लेफ्ट ऑफ माई लास्ट प्रेजेंटेशन। आई विल बिगिन टुमोरो शार्प एट 4 PM। वी विल टेक फीडबैक वॉट यू रेड अबाउट डॉक्टर महुआ निगुड़कर, विजय राघवन एंड आशा मुकुंदन। सेम आशा मुकुंदन ने भी लिखे हैं ईपीजी पाठशाला में, मैंने भी लिखा है, पर मैंने फील्ड वर्क पे लिखा है 22 मॉड्यूल्स। तो आशा मुकुंदन में इंटीग्रेटेड चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम पे लिखा है, वही क्रिमिनोलॉजी और जुवेनाइल जस्टिस के अंतर्गत। तो ये सब चीजों को खोना नहीं है हमको, ये सब लोगों ने बहुत मेहनत करके लिखी हैं। मैंने उनका भी टॉपिक लिख दिया आपके लिए चैट में। तो आपसे मेरी गुजारिश है कि इसको पढ़ो, इन पॉइंट्स को रजिस्टर में लिखो, खो मत देना ये चीजों को जो चैट में लिखे हैं। सोचो मैम ने ऐसे ही लिख दिया है, वो मेरे पास सेव्ड नहीं है। मेरी जो एक्सपीरियंशियल लर्निंग से मैं जो सब चीजें आपको समझा रही हूँ, जो टर्मिनोलॉजी आशा मुकुंदन ने इस आर्टिकल में लिखी है, 12 पेज का आर्टिकल है, उसमें चाइल्ड इन कॉन्फ्लिक्ट विद लॉ, चाइल्ड इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन, चाइल्ड प्रोटेक्शन, इंटीग्रेटेड चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट, जुवेनाइल जस्टिस केयर एंड प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन एक्ट, जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम, सब चीज पे लिखा है उन्होंने इस 12 पेज के आर्टिकल। एक बार आप ये पढ़ो, नहीं तो कल हमको लाइन बाय लाइन पढ़ना पड़ेगा आपको समझाने के लिए, और उतना टाइम होगा कि नहीं मुझे नहीं पता, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ थोड़ा पढ़ के आ जाओ कल। इज दैट ओके विद ऑल ऑफ अस? कल यस मिलेंगे फिर मैम, हम। हाँ कल शाम 4 बजे हाँ आ मैम, जाओ, ओके, जो रह गए हैं लोग आपके 22 में से उनको भी निमंत्रित कर दो,
आमंत्रित कर दो ताकि कुछ भी छूट जाए, कुछ रिवीजन भी हो जाएगा और ये जो मेरे 22 स्लाइड्स हैं वो कोर्स भी कंप्लीट हो जाएगा ब्लॉक 4। और ये जो दो तीन लोगों ने इतना अहम योगदान दिया है आपके जुवेनाइल जस्टिस क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के ऊपर, ईपीजी पाठशाला सिर्फ क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम पे नहीं है, आपके हर कोर्स का उसमें मटेरियल आपको मिल जाएगा, हर कोर्स। वो इतना सिंपल वे में कि आपको कठिनाई नहीं होगी समझने में, आप उसको रिलेट कीजिए इग्नू के मटेरियल के साथ और दोनों को साथ साथ पढ़िए तो आपकी पूरी जानकारी संपूर्ण हो जाएगी, आपकी ज्ञान नॉलेज एटीट्यूड और स्किल्स तीनों की आपकी विकसित हो जाएगी। ठीक है, जी तो कल मिलते हैं 4 बजे शार्प। मैम, और मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ इग्नू का और आप लोगों का, पानीग्रही सर थैंक यू का, मैम। हाँ, कि ये अपॉर्चुनिटी दी है आपके साथ एंगेज करने के लिए और अपनी नॉलेज और एक्सपीरियंस में आपके साथ शेयर कर पाए। थैंक यू सो मच। थैंक यू मैम, नमस्ते, टेक केयर।